So today we are in this physics session we are taking two very important and you can say very topics which are usually found very tough to the students. Most of the students, they have problems in rotation and energy momentum also. We'll take some a few examples of energy momentum also. So I'll start with rotation, and as we did in the last class, I will take few examples, and with the help of examples only, we'll discuss in between, because I won't take many problems. We'll take very few problems, maybe 8 or 9, maximum 10, less than 10. But while discussing those problems, those examples, we'll discuss the formulae and the theory part that comes, that will be used in there. So that way we are going to revise the ideas of these two chapters. For example, let us start with the most difficult thing, which difficult is not difficult, but most of the students, they when they come to 12th especially, so they say that we have forgotten all those ideas of angular momentum conservation and energy conservation. Mainly this is the topic where they have difficulty. तो उसी से हम शुरू कर रहे हैं. सो वील स्टार्ट विद सम मे बी टू क्वेश्चंस फॉर कोलिजन, एंड इन दीज टू प्रॉब्लम्स आई विल रिवाइज व्हाट एवर आइडियाज वी आर गोइंग टू यूज. सो दिस इज अ क्वेश्चन वेयर यू कैन रीड दिस क्वेश्चन, देन वी कैन मे बी स्टार्ट आफ्टर दैट. सो दिस क्वेश्चंस आर न्यू टू यू, सो इट्स बेटर दैट यू फर्स्ट रीड देम. So a rod is at rest and a disc is coming from left. It is having an angular velocity. It is having a linear center of mass, is having some straight line velocity, and the lowest point of the disc gets permanently attached to the upper end of the rod. So I hope you must have read it. The disc is spinning. The disc is spinning about its center with angular velocity omega and has a velocity v. Has a velocity v understood means the center of mass is having a velocity. Whenever we say the disc has a velocity v, so obviously different points of a rigid body have different velocities. So when the velocity of disc is given, it means velocity of the center of mass is given. It is understood. It is not clearly mentioned though, but it is understood. It just manages to hit a stick AB at end A. So at end A, it is going to hit. The stick was lying free on the surface, and the disc is going to be permanently attached to the rod so that the combined object becomes like a badminton racket. So it is now clear, very clear, that finally the disc and the rod will become a single rigid body. They will permanently be attached to each other. So it is not a single problem. There are a lot of problems many times where, for example, we can see if there is a rod and a particle comes from left, another particle comes from right, it has a mass m, it has a mass m, rod may be having a mass 2m, and both particle stick to the rod. So in such type of problems, we can easily see that when a particle is coming or a disc is coming and getting permanently attached to another body, in such type of problems, it is better to conserve angular momentum of the system about the center of mass of the system. It is always easier. So let us start from beginning. So what are the ideas that we use in any problem? Not only this problem, but in any problem involving collisions, what are the general ideas that we use? So let us make a list of that. Because let's make a toolkit, let's make a library, and from those ideas, every problem involving collisions will be solved. So number one is, we apply conservation of linear momentum. Conservation of linear momentum. It's not that all the things are applied in any one problem, but we'll pick from here whatever we are going to use.
then there is conservation of angular momentum. Because the more systematic you are, more confident you will feel. Let me briefly mention here, momentum conservation is done along an axis. Momentum conservation will be done along an axis where component of impulse is zero. जिस एक्सिस के अलोंग इंपल्स का कंपोनेंट जीरो होगा उस एक्सिस के अलोंग मोमेंटम कंजर्व होगा और कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम कैसे होगा इट विल बी डन अबाउट ए पॉइंट लेट अस से ए व्हेन वी से अबाउट ए पॉइंट इट ऑब्वियसली मींस इट इज अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू दैट पॉइंट एंड परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ आर पेपर परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ रोटेशन सो एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व्ड अबाउट ए पॉइंट ए इफ एंगुलर इंपल्स अबाउट ए इज जीरो If angular impulse about A is zero. So these are two conservation theorems that we use in all problems involving collisions. And number three, sometimes we may have to use velocity of separation equal to E times velocity of approach along common normal at collision point. Jis point par bodies ek dusre ko touch karengi, jo collision point hoga. वहां जो लाइन दोनों के परपेंडिकुलर होगी दोनों सर्फेसिस के उसको बोलते हैं हम कॉमन नॉर्मल तो कॉमन नॉर्मल के अलोंग जो कंपोनेंट्स हैं वो इस इक्वेशन में हम डालते हैं सिमिलरली लीनियर इंपल्स इक्वल टू चेंज इन लीनियर मोमेंटम एंगुलर इंपल्स अबाउट सेंटर ऑफ मास इक्वल टू चेंज इन एंगुलर मोमेंटम अबाउट सेंटर ऑफ मास आई एम रिप्रेजेंटिंग जे I am representing taking J for angular impulse. It is usually J is taken for linear impulse many times in many books, but just remember that I will be taking J for angular impulse. So these are the five ideas on which every collision problem is based. Any problem involving collisions of rigid bodies, collision of particles, in energy momentum of particles or in rotation of rigid bodies wherever you have any problem involving collisions you can solve it by using these five concepts but in these five concepts also you must be clear about minor things for example angular momentum kisi point ke about nikalne ke liye kya formula hai angular impulse kisi bhi point ke about hum kaise nikalte hain तो एंगुलर मोमेंटम हम जब निकालते हैं तो एंगुलर मोमेंटम किसी पॉइंट के अबाउट निकालने के लिए हमारे पास क्या रिजल्ट है तो पहले तो ये सब लोग नोट कर सकते हो कॉपी में सो आई वुड एडवाइज दैट यू कीप ए कॉपी और ए पेपर इन फ्रंट ऑफ यू व्हाइल अटेंडिंग दिस क्लास बिकॉज इफ यू डोंट राइट एनीथिंग इफ यू डोंट कॉपी डाउन एनीथिंग एवरीथिंग इज गोइंग टू वेपराइज एंड यू वोंट बी हैविंग एनीथिंग आफ्टर द क्लास इन विद यू सो Let us now see what is the value of angular momentum if we want to calculate angular momentum of a particle of a point mass then it is simply mv into r perpendicular where r perpendicular is the perpendicular distance from point a ऑन वेलोसिटी वेक्टर अगर आप ए के अबाउट निकाल रहे हैं लेट अस से तो ए से परपेंडिकुलर डालेंगे अगर वेलोसिटी वेक्टर के ऊपर और मल्टीप्लाई कर देंगे एम वी को उसके साथ तो एंगुलर मोमेंटम पार्टिकल का आ जाएगा वेक्टर फॉर्म में ये होता है आर क्रॉस एम वी ये वेक्टर फॉर्म में होता है नंबर टू एंगुलर मोमेंटम ऑफ रिजिड बॉडी अबाउट सेंटर ऑफ मास एंगुलर मोमेंटम ऑफ रिजिड बॉडी अबाउट सेंटर ऑफ मास इज सिंपली आई सी एम इंटू ओमेगा Any rigid body, if you are finding angular momentum about center of mass, it will be ICM into omega. Whether the rigid body center of mass is stationary or center of mass is moving does not matter. Number three, if you are calculating angular momentum about a stationary point, let us call it P. Stationary point P, then it will be simply IP omega.
If you are calculating angular momentum about a stationary point, a point which is stationary, then angular momentum will be Ip omega. For example, a rod which is fixed at the upper end, and we want to calculate the angular momentum about the upper end, so it will be Ip omega. General formula of angular momentum about any point A will be angular momentum in the reference frame of CM, which is this first term, plus MVCM, R perpendicular in vector form. If we are writing, then we have to write it RCM cross MVCM, where in magnitude form, you can write MVCM R perpendicular. Usually people have doubts in problems, but their doubts are arising from somehow, somewhere they are having a gap in their understanding. Most of the time, they are applying wrong formula. Mind mein mixing ho jati hai, kab kis formula ko lagana hai. To jab tak ye clear nahi hoga, tab tak aap kitne bhi problem kar lena. Agar aap aaj problem karke samajh jaoge, to kal fir aap confuse ho jaoge. So this is fundamental. Fundamental understanding of each equation. Where I can use this equation, where I cannot use this equation. For example, you cannot say L equal to I omega, because that will be very confusing. So you cannot use L equal to I omega if you are calculating angular momentum about a point which is moving. But you can use L equal to I omega about a point if it is center of mass. So we are distinguishing things. This is about center of mass. This is about stationary point. So L equal to I omega you can use if you are calculating angular momentum about center of mass, or you are calculating angular momentum about a stationary point. But if you are calculating angular momentum over a general point which is not CM and which is not stationary also, then this is the general equation. We are calling it general equation because from here we can derive these two results. From here we can derive these two results. That's why this is a general equation. Okay. But as far as possible, in most of the situations, this general formula can be usually avoided. So we must know this. Sometimes it becomes essential to apply this, but many times we can avoid this general formula because it is slightly more difficult to use this equation than the other two equations. So let us now try to solve this problem, and we will see whatever we can use from our toolkit, from the list of results that we have in front of us. So these are the ideas that we have to use, but how do we unfold the problem? How do we enter the problem and unfold? How do we start the problem? What we do as step one, what we have to do in step two? So that also should be clear. So first of all, what we have to do is we have to draw the diagram just before impact. Diagram which shows initial velocities of the colliding bodies. So for that, I am drawing this disk. This is V, this is omega, and the rod is just below the disk. We are drawing the diagram just before impact. Just before means impact is about to begin. So we'll show the disk just above the rod, not to the left of rod. Then it will be maybe 1 second before the impact. We are drawing the diagram 10^-100 seconds before the impact. The rod is stationary. So this is the diagram. After impact, what is the diagram? So two diagrams to ye banenge. Before impact velocities ka diagram or after impact velocities ka diagram. Ab after impact jo velocities ka diagram banega, usme rod ka jo midpoint hoga, usko bhi kuch velocity mil chuki hogi. Disk ke center of mass ki velocity change ho chuki hogi. Disk ka omega bhi change ho chuka hoga. To abhi hum kya karenge? अभी हम ऐसा कर सकते हैं, अभी मैंने बताया कि जब बॉडी स्टिक कर जाती हैं तो हम पूरी रिजिड बॉडी को सिंगल यूनिट मानेंगे. तो अगर हम पूरी रिजिड बॉडी को सिंगल यूनिट मानते हैं तो पूरी रिजिड बॉडी का जो सेंटर ऑफ मास होगा वो थोड़ा सा ऊपर होगा, और इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि मासेस कैसे दिए हुए हैं. मास डिस्क का है स्मॉल एम, और दोनों का मास स्मॉल एम है, दोनों का मास स्मॉल एम है, सेम है. तो अगर दोनों का मास स्मॉल एम है और ये डिस्टेंस है आर,
और ये डिस्टेंस है आर, और ये डिस्टेंस भी एक्चुअली आर है, थोड़ा मुझे इसको बड़ा करके बना देना चाहिए, 2 के हिसाब से ऐसे ठीक रहेगा, ऐसे ठीक रहेगा। ये भी आ रहा है, तो जो सेंटर ऑफ मास होगा, एक स्मॉल एम इसका मास है, स्मॉल एम इसी का मास है, तो इनके मिड पॉइंट पर सेंटर ऑफ मास होगा, तो सेंटर ऑफ मास सिस्टम का यहां आ जाएगा, यहां सिस्टम का सेंटर ऑफ मास आ जाएगा, उसकी वेलोसिटी को हम अननोन ले लेंगे। मैंने बताया ना, एक बात याद करो कि अगर दो बॉडीज स्टिक कर जाती हैं इंपैक्ट में, तो इजियर अप्रोच क्या होती है, हम इसको दोनों बॉडीज को कंबाइन करें बगैर भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, मे बी हम इसके बाद करके देख सकते हैं, बट फर्स्ट ऑफ ऑल द बेस्ट अप्रोच इज दैट वी ट्रीट देम एज ए सिंगल ऑब्जेक्ट, बिकॉज दे हैव अटैच्ड टू ईच अदर, नाउ दे आर नॉट बिहेविंग एज टू इंडिपेंडेंट बॉडीज, दे आर कनेक्टेड टू ईच अदर नाउ, सो इट इज इजियर टू ड्रॉ देम एज ए सिंगल ऑब्जेक्ट। सेंटर ऑफ मास समझ आ गया सबको कैसे होगा इसका, कि इस रॉड का मास तो यहाँ कंसेंट्रेटेड है और इसका मास यहाँ कंसेंट्रेटेड है, तो क्योंकि मासेज इक्वल हैं, तो इसके मिड पॉइंट पर हम दोनों के मिड पॉइंट पर सेंटर ऑफ मास को ले लेंगे, इसलिए मैंने सेंटर ऑफ मास यहाँ दिया है, ठीक है। तो अब ये जो इस सेंटर ऑफ मास के अबाउट इसका ओमेगा होगा रिजिड बॉडी का, उस ओमेगा को लेना पड़ेगा अननोन, तो उस ओमेगा को हम अननोन ऐसा करते हैं, पुराना जो ओमेगा था डिस्क का उसको ओमेगा नॉट ले लेते हैं और इसको ओमेगा ले लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये ओमेगा ऑफ कंबाइंड रिजिड बॉडी है, उसका ओमेगा हमने ये ले लिया, और इस कंबाइंड रिजिड बॉडी का मास सबको समझ में आ रहा होगा कि मास इसका हो जाएगा 2 m। तो एक सिंगल ऑब्जेक्ट है, जैसे क्वेश्चन में कहा हुआ है ना, इट ट्रीटेड लाइक ए बैडमिंटन रैकेट ऑफ मास 2 m एंड द टोटल लेंथ ऑफ द रैकेट विल नाउ बी 4 r फ्रॉम द बॉटम मोस्ट पॉइंट टू द टॉप मोस्ट पॉइंट। तो ये सबसे पहले हमने किया, हमने डायग्राम बनाया कोलाइडिंग बॉडीज का, जस्ट बिफोर इम्पैक्ट और जस्ट आफ्टर इम्पैक्ट, ठीक है। अब फिर हम नेक्स्ट क्या करेंगे, हम देखेंगे इनके ऊपर इम्पल्स क्या है। तो ये तो वेलोसिटी डायग्राम्स है, हियर वी आर शोइंग वेलोसिटीज, तो ये क्या है, ये इनिशियल वेलोसिटीज का डायग्राम है। क्या दिखाया यहाँ पर, इनिशियल वेलोसिटीज, मैं एक क्वेश्चन नहीं करा रहा हूँ, मैं जनरल अप्रोच बता रहा हूँ। तो ये इनिशियल वेलोसिटीज का डायग्राम बनाना होता है किसी भी क्वेश्चन में, और ये एक फाइनल वेलोसिटीज का डायग्राम बनाना होता है। हम एक घंटा इसी टॉपिक को करेंगे, अभी एक और क्वेश्चन करेंगे उसको भी सिमिलर क्वेश्चन करेंगे ताकि ये स्ट्रांग हो जाए। तो इनिशियल वेलोसिटीज का डायग्राम, फाइनल वेलोसिटीज का डायग्राम और इंपल्स डायग्राम, 3 डायग्राम्स बनते हैं, इनिशियल वेलोसिटीज, फाइनल वेलोसिटीज और इंपल्स डायग्राम। अगर हमें इंडिविजुअल बॉडीज पर भी कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाना है या एंगुलर मोमेंटम लगाना है या इंपल्स मोमेंटम थ्योरम लगाना है, तो इंडिविजुअल इंपल्स डायग्राम्स बनेंगे। लेकिन अगर यहाँ हमें मुझे कंबाइंड बॉडी पर लगाना है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अभी कंबाइंड डायग्राम बना रहा हूँ, पहले कंबाइंड इंपल्स डायग्राम। तो ये जो डायग्राम है, ये रॉड प्लस डिस्क कंबाइंड बॉडी का है, तो इस कंबाइंड बॉडी पर तो कोई एक्सटर्नल इंपल्स नहीं है, नो इंपल्स बाय एक्सटर्नल एजेंट, इसमें कोई इंपल्स नहीं लग रहा है बाहर से, जो भी इंपल्स लग रहा है वो एक दूसरे पर ही लगा रहे होंगे, जहां उन्होंने टच किया है, जहां कोलिजन हुआ है, एट दैट पॉइंट दे माइट बी एक्सर्टिंग इक्वल एंड अपोजिट इंपल्सेस ऑन ईच अदर, एंड इफ यू कंसीडर इट एज ए सिस्टम कंबाइंड बॉडी, देन दोज इंपल्सेस व्हिच दे एक्सर्ट ऑन ईच अदर आर कॉल्ड इंटरनल इंपल्सेस, एंड वी डू नॉट ड्रॉ द इंटरनल इंपल्सेस इन द इंपल्स डायग्राम ऑफ सिस्टम, जस्ट लाइक इन डायनेमिक्स वी डू नॉट ड्रॉ इंटरनल फोर्सेस ऑन द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ द सिस्टम। तो हमारे डायग्राम्स कंप्लीट हो गए हैं, क्योंकि इंपल्स नहीं है इसमें, तो इसमें इंपल्स नहीं है, तो हम इसका लीनियर मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं, इसका लीनियर मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं, क्योंकि कोई इंपल्स कोई भी नहीं है, तो हम इसका एक्स के अलोंग भी मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं और वाई के अलोंग भी मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं, लेकिन वाई के अलोंग मोमेंटम कुछ है ही नहीं, 0 = 0 बनेगा, इसलिए कोई फायदा नहीं होगा, तो इसलिए लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन करेंगे एक्स एक्सिस के अलोंग, इसका पहला काम तो ये करेंगे। और जब लीनियर इंपल्स नहीं है, तो फिर एंगुलर इंपल्स इसके ऊपर 0 है, एंगुलर इंपल्स किसी भी पॉइंट के अबाउट नहीं है, क्योंकि एंगुलर इंपल्स क्रिएट होती है लीनियर इंपल्स से। देखो ये भी अगर किसी को नहीं मालूम है, तो ये यहाँ पर पीछे नोट कर लेते हैं हम, कि एंगुलर इंपल्स कैसे कैलकुलेट होती है, सबको पता है कि टॉर्क कैसे कैलकुलेट होता है, F into R परपेंडिकुलर से, तो इसी को दोनों तरफ dt से मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट कर दोगे, तो टॉर्क का जो इंटीग्रल है विद टाइम, वो क्या हो जाएगा, इंटीग्रल टाउ dt क्या हो जाएगा, एंगुलर इंपल्स, और इंटीग्रल FdT क्या हो जाएगा, लीनियर इंपल्स। तो उससे ये इक्वेशन बन जाएगी, लीनियर इंपल्स को मैं I से दिखा रहा हूँ, एंगुलर इंपल्स को J से दिखा रहा हूँ, और यहाँ पर ये आर परपेंडिकुलर क्या होगा, ये होगा परपेंडिकुलर ड्रॉप ऑन इंपल्स वेक्टर
फ्रॉम ए, तो एंगुलर इंपल्स निकालने का फॉर्मूला ये है, ये एंगुलर इंपल्स निकालने का फॉर्मूला है। तो एंगुलर इंपल्स क्रिएट कैसे होगी, टॉर्क कैसे क्रिएट होता है, टॉर्क क्रिएट होता है फोर्स से, फोर्स के ऊपर परपेंडिकुलर डाल के मल्टीप्लाई करते हैं तो टॉर्क आता है ना, तो लीनियर इंपल्स के ऊपर परपेंडिकुलर डाल के मल्टीप्लाई करेंगे एंगुलर इंपल्स आएगी, लीनियर इंपल्स यहां है ही नहीं, देयर इज नो लीनियर इंपल्स एट ऑल, इट ऑब्वियसली मींस देयर इज नो एंगुलर इंपल्स अबाउट एनी पॉइंट, दैट इज वी कैन कंजर्व एंगुलर मोमेंटम ऑफ दिस सिस्टम अबाउट एनी पॉइंट, वी आर फ्री टू कंजर्व एंगुलर मोमेंटम अबाउट मिड पॉइंट ऑफ रॉड, वी आर फ्री टू कंजर्व एंगुलर मोमेंटम अबाउट सेंटर ऑफ डिस्क, बट द इजिएस्ट वे वी आर गोइंग टू टेक, द इजिएस्ट वे इज टू कंजर्व द एंगुलर मोमेंटम अबाउट द सेंटर ऑफ मास ऑफ डिस्क प्लस रॉड सिस्टम। So what we are going to do is we are going to conserve angular momentum of system about common center of mass. System का जो center of mass है उसके about angular momentum conserve करेंगे। तो ये हमारी जो strategy है वो clear हो गई है इस तरह के problems में जहाँ दो bodies stick कर जाती हैं। इस तरह के जो rigid body collisions होते हैं बहुत बार आता है इस तरह का कि एक rigid rod के ऊपर particle stick कर गया, rod के ऊपर disc stick कर गई, एक rod आई दूसरी rod पर stick कर गई, दो disc आके एक दूसरे से attach हो गई। तो जब भी दो बॉडीज स्टिक कर जाएंगी तो ये अच्छा रहेगा कि हम उनको सिंगल बॉडी मान के फाइनली उनके कॉमन, उनका जो कॉमन सेंटर ऑफ मास है उसकी वेलोसिटी को एक अननोन लेंगे और उस कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो उनका रोटेशन का ओमेगा है उसको एक अननोन लेंगे। तो इससे क्या होगा, हमारे पास दो अननोन हो जाएंगे और दो अननोन के लिए यूजुअली टिपिकली ये दो इक्वेशंस बनेंगी, सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व कर दो इफ देयर इज नो एक्सटर्नल फोर्स एक्सटर्नल इंपल्स, और सिस्टम का एंगुलर मोमेंटम उस कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट कंजर्व कर दो। तो मैं चाहूंगा ये अप्रोच को याद ही कर लो इस तरह के क्वेश्चन में जहां पार्टिकल आके रॉड को स्टिक कर जाता है, पार्टिकल आके स्फीयर पे स्टिक कर जाता है, स्टिक कर जाने वाले क्वेश्चन के लिए ये बेस्ट अप्रोच है कि इसको सिंगल रिजिड बॉडी मान के उसके कॉमन जो उनका सेंटर ऑफ मास है उसकी वेलोसिटी वीसीएम और उसके अबाउट जो ओमेगा उसको ओमेगा को दूसरा अननोन और दो इक्वेशन हमारे सामने कि सिस्टम का एंगुलर मोमेंटम, सिस्टम का लीनियर मोमेंटम अगर मैं कंजर्व करता हूं तो एम इंटू वी नॉट प्लस जीरो, डिस्क का लीनियर मोमेंटम इनिशियली जीरो है और फाइनल सिस्टम का लीनियर मोमेंटम क्या होगा, क्या होता है किसी रिजिड बॉडी का लीनियर मोमेंटम, मास ऑफ द रिजिड बॉडी इनटू वीसीएम, ये लीनियर मोमेंटम होता है। रिजिड बॉडी के लीनियर मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास ऑफ द रिजिड बॉडी इनटू वीसीएम, अगर ये भी किसी को डाउट है तो वो भी लिख ले कोई कि रिजिड बॉडी के लीनियर मोमेंटम का फॉर्मूला ये है, लीनियर मोमेंटम फॉर ए रिजिड बॉडी अगर हम निकालते हैं तो रिजिड बॉडी के सिर्फ एक ही पॉइंट की वेलोसिटी से मतलब होता है, वी नीड ओनली द वीसीएम फॉर फाइंडिंग लीनियर मोमेंटम ऑफ ए रिजिड बॉडी। बहुत लोगों को पता भी नहीं होता है कि इनको कन्फ्यूजन कहाँ है, मैं बता रहा हूँ ज्यादातर स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन ऐसी सी जगह होती है जो बहुत ही बेसिक जगह कन्फ्यूजन होती है, उनको पता नहीं चलता, उनको लगता है प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहे हैं। बहुत सारे लोगों से तो पूछो तो वो लीनियर मोमेंटम का फॉर्मूला बोलते हैं एम वी रिजिड बॉडी का और बहुत बार वो गलत कर देते हैं, वी उनको भूल जाता है किसकी वेलोसिटी है, तो फॉर्मूला ही मत याद करो एम वी, स्मॉल एम वी याद करो फॉर्मूला पार्टिकल का, एम वी सी एम याद करो रिजिड बॉडी का, रिजिड बॉडी का फॉर्मूला ही एम वी सी एम याद करो। तो एक ही क्वेश्चन ये बन गई है लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन ऑफ सिस्टम से। अब हम एंगुलर मोमेंटम ऑफ कंजर्वेशन करेंगे तो वो जिस पॉइंट के अबाउट हम एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कर रहे हैं वो पॉइंट है ये वाला पॉइंट, ये सी बोल सकते हैं इसको, तो अबाउट कॉमन सेंटर ऑफ मास विच बाय चांस अकॉर्डिंग टू द डायमेंशंस एंड मासेस गिवन द कॉमन सेंटर ऑफ मास इज लोकेटेड एट द पॉइंट वेयर दे आर टचिंग ईच अदर, दिस इज बाय चांस, दिस इज बाय वैल्यूज, अगर रॉड का मास 2m कर देंगे तो मास सेंटर ऑफ मास रॉड में आ जाएगा, डिस्क का मास 2m कर देंगे सेंटर ऑफ मास डिस्क के अंदर चला जाएगा, तो ये कोई जनरल बात नहीं है, बाय चांस हो गया है कि सेंटर ऑफ मास जो है वो उनके कॉन्टेक्ट पॉइंट पर आ गया है, ये बाय चांस हो गया है, वैल्यूज ऐसी दी हुई है ना क्वेश्चन में, एक दोनों का मास इक्वल दिया हुआ है, दोनों का जो डायमेंशन है वो उसका रेशियो इस तरह का दिया हुआ है, ठीक है। तो इस कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट अगर हम इनिशियल एंगुलर मोमेंटम निकालेंगे इस कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट, तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम रॉड का तो होगा नहीं, वो तो रेस्ट पर है जीरो होगा, तो डिस्क का एंगुलर मोमेंटम होगा कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट, तो इस डिस्क का एंगुलर मोमेंटम अगर हम इस कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट निकालेंगे तो डिस्क के एंगुलर मोमेंटम के लिए हमें जनरल फार्मूला लगाना पड़ेगा। अब देखो ये जो पॉइंट जिसके अबाउट निकाल रहे हैं ये पॉइंट डिस्क का सेंटर ऑफ मास नहीं है और ना ये पॉइंट स्टेशनरी पॉइंट है डिस्क के अंदर, तो ये हम इसके अबाउट जब एंगुलर मोमेंटम निकालेंगे तो हम डिस्क का आईसीएम ये फार्मूला लगाने वाले हैं डिस्क पर, आईसीएम ओमेगा प्लस एमवीसीएम, डिस्क के सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी वी नॉट है ना, तो ये हम जनरल फार्मूला डिस्क के लिए लगाएंगे और रॉड का जीरो होगा, ऐसे होगा ये, और फाइनल एंगुलर मोमेंटम जो होगा उसके लिए हमें आईसीएम सिस्टम का निकालना पड़ेगा, सिस्टम का आईसीएम इनटू ओमेगा, बस ऐसे हो जाएगा ये, वेयर आईसीएम इज ऑफ
system about common center of mass. तो सिस्टम पर पूरे रिजिड बॉडी पर सिंगल रिजिड बॉडी के ऊपर हमने फार्मूला लगा दिया. देख लो ध्यान से देखो इसमें राइट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में मैंने ये वाला फार्मूला लगाया है, राइट हैंड साइड में ये वाला लगाया है क्योंकि मैं ऐसे पॉइंट के अबाउट निकाल रहा हूं जो पूरी जो रिजिड बॉडी है मेरी उसके लिए सीएम है. तो ये फार्मूला लगाया किसके ऊपर, ना तो रॉड पर ना डिस्क पर, इंडिविजुअली किस पर, कंबाइंड रिजिड बॉडी पर यह फार्मूला लगाया. इसलिए तो मैंने बोला कि आईसीएम क्या है, आईसीएम कंबाइंड रिजिड बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, वो भी निकालेंगे. ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड में ये वाला फॉर्मूला लगाया है. देखो ध्यान से, लेफ्ट हैंड साइड में ये वाला फॉर्मूला लगाया है. क्यों लगाना पड़ा ये, क्योंकि रॉड का और डिस्क का अलग अलग लेना पड़ा क्योंकि वो कंबाइंड रिजिड बॉडी तो था नहीं इंपैक्ट से पहले, अलग अलग थे वो दोनों. तो रॉड का तो जीरो हो गया, लेकिन डिस्क का एक ऐसे पॉइंट के बॉर्ड निकाल रहे थे जो ना तो सेंटर ऑफ मास था और ना स्टेशनरी पॉइंट था. ये पॉइंट डिस्क के लिए स्टेशनरी नहीं है. इस पॉइंट की वेलोसिटी अगर देखोगे तो वी नॉट माइनस आर ओमेगा नॉट है और हाईएस्ट पॉइंट की वेलोसिटी वी नॉट प्लस आर ओमेगा नॉट है ना. तो ये पॉइंट स्टेशनरी पॉइंट नहीं है, इसलिए हम इस पॉइंट के अबाउट जब हम निकालेंगे तो डिस्क का हम डिस्क के ऊपर हम जनरल फार्मूला लगाएंगे. देखो यहाँ पर क्वेश्चन में डिस्क के पास ओमेगा भी था और डिस्क के पास वीसीएम भी था, तो इसलिए लोएस्ट पॉइंट की वेलोसिटी थी वीसीएम माइनस आर ओमेगा. होता है ना कि लोएस्ट पॉइंट की जो वेलोसिटी होगी उसको एक सेंटर ऑफ मास के मोशन से मिलेगा और इसको ये मिलेगा. तो इस पॉइंट की क्या वेलोसिटी है, इस पॉइंट की वेलोसिटी है वी नॉट माइनस आर ओमेगा नॉट, जीरो तो नहीं है ना. तो फिर इस पॉइंट के अबाउट हम आई ओमेगा नहीं कर सकते हैं, तो क्या करना पड़ेगा, आईसीएम ओमेगा नॉट. आईसीएम ये डिस्क का आईसीएम होगा, तो कंफ्यूजन ना हो जाए मैंने उसकी वैल्यू डाल दी है सीधा यहाँ पर. देखो ये वैल्यू डालिए ना हाफ एम आर स्क्वायर, तो ये डिस्क का होगा ना हाफ एम आर स्क्वायर, इसकी वैल्यू डाल दी है. तो डिस्क के ऊपर लगा रहे हैं हम जनरल फार्मूला. क्या है जनरल फार्मूला, आईसीएम ओमेगा प्लस एम वी सी एम आर परपेंडिकुलर. तो ये डिस्क का आईसीएम, ये डिस्क का ओमेगा, ये डिस्क का मास, ये डिस्क का वीसीएम, ये डिस्क के सीएम का परपेंडिकुलर डिस्टेंस सी से. यहां से परपेंडिकुलर डालेंगे जब इसके ऊपर तो ये आर होगा ना, तो ये डिस्क का सीएम का परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया यहां से आर. देखो तो ये क्लियर हुआ कि कौन सा फार्मूला किसके ऊपर लगा रहे हैं हम, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए. डिस्क के ऊपर हम जनरल फार्मूला लगा रहे हैं क्योंकि हम ऐसे पॉइंट के बॉर्ड निकाल रहे हैं जो डिस्क में मूविंग पॉइंट है इनिशियली, प्लस रॉड का इनिशियल जीरो क्योंकि रॉड इनिशियली रेस्ट पर थी. फाइनल डायग्राम, फाइनल इक्वेशन में राइट हैंड साइड में इतना सिंपल क्यों आ रहा है, इसलिए आ रहा है कि राइट हैंड साइड में हम कंबाइंड रिजिड बॉडी को सिंगल रिजिड बॉडी मान रहे हैं और जिस पॉइंट के अबाउट हम अप्लाई कर रहे हैं वो उसका सेंटर ऑफ मास है सिंगल रिजिड बॉडी का. तो उस सिंगल रिजिड बॉडी का आईसीएम यहाँ डाल देंगे हम, वो आईसीएम निकाल के अब हमें डाल देना है. तो ये आईसीएम जो होगा इसमें क्या होगा, इसमें डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट, पैरेलैक्सिस थ्योरम लगा रहा हूं, तो ये तो डिस्क का हो गया उसमें, प्लस रॉड का. तो रॉड का अपने एंड के अबाउट क्या होता है सबको पता ही है, वो एम एल स्क्वायर बाय 12 होता है, दोबारा निकालने की जरूरत नहीं है. ये हो गया, तो ये हमने ये निकाल लिया, ये जो पॉइंट ए बोल सकते हैं इसको हम. तो ये अबाउट ए है, कंबाइंड सिस्टम का अबाउट ए है ये. ठीक है, अब जो रॉड की लेंथ है वो 2R है, रॉड की लेंथ देखोगे ना क्वेश्चन में 2R दी हुई है, उसका डायमीटर 2R दिया हुआ था डिस्क का और रॉड की लेंथ को 2R दिया हुआ था. तो रॉड की लेंथ को 2R डाल देंगे, थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा ये. तो ये 2R डाल देंगे लेंथ को, तो ये एल स्क्वायर बाय आर स्क्वायर बाय 3 हो जाएगा. तो ये हो जाएगा हाफ प्लस 1 प्लस 1 बाय 3 इंटू एम आर स्क्वायर. ठीक है, तो ये मेरे ख्याल से कर लोगे तुम लोग अब, इसकी वैल्यूज वहाँ डाल के आईसीएम की और उसमें ओमेगा निकल आएगा, वी नॉट ओमेगा नॉट आर गिवन, तो फाइनल ओमेगा जो होगा वो हम निकाल सकते हैं. तो क्वेश्चन में यही पूछा हुआ है. एंगुलर स्पीड ऑफ द कंबाइंड ऑब्जेक्ट, कंबाइंड ऑब्जेक्ट की एंगुलर स्पीड एज्यूमिंग वी इक्वल टू आर ओमेगा, मतलब आंसर, फाइनल आंसर निकालने के लिए इसको वी नॉट को आर ओमेगा डाल देंगे सिंप्लीफाई करके फाइनल आंसर निकालने के लिए. तो आंसर सिर्फ ओमेगा के फॉर्म में आ जाएगा. तो ये तुम्हें करना है अपने आप कि यहां से. ठीक है, तो यहां से क्या करोगे, इसको डाल दोगे वी नॉट को आर ओमेगा नॉट फर्स्ट पार्ट के आंसर के लिए. तो वी नॉट को जब आर ओमेगा नॉट डालोगे और आईसीएम की वैल्यू जो यहाँ से आ गई है वो आईसीएम की वैल्यू डाल दोगे तो ओमेगा की वैल्यू निकल आएगी. ठीक है, तो उसका आंसर मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, आंसर आप नोट कर सकते हो, ए बी सी इसका आंसर है, ए बी सी. तो इसमें ये भी चॉइस ट्रू आएगी, ये कैलकुलेट करके देख लेना, ये चॉइस करेक्ट आएगी, ये चॉइस करेक्ट आएगी, ये चॉइस करेक्ट आएगी. तो ये क्योंकि कैलकुलेशन है मैं यहाँ करूँगा, टाइम वेस्ट होगा सबका, ये कर लेना क्योंकि हमारे पास दो इक्वेशन बन चुकी हैं, उन दोनों इक्वेशन से
VCM और ओमेगा दोनों आ जाएंगे, लेकिन वो V नॉट और ओमेगा नॉट के फॉर्म में आएंगे। तो अब क्योंकि खाली ओमेगा नॉट के फॉर्म में पूछा है, तो V नॉट को R ओमेगा नॉट डालना पड़ेगा। ये V नॉट है या R ओमेगा नॉट है, यहाँ पर मैं इसको कर ही देता हूँ, जो मैंने तो इसको V नॉट ले लिया ना, इसको ओमेगा नॉट ले लिया, ऐसे कर देते हैं। ठीक है, लॉस इन काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी खाली डिस्क की होगी, फाइनल काइनेटिक एनर्जी कंबाइंड बॉडी की होगी। कंबाइंड बॉडी पर काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला लगा देना, ठीक है, तो होता है हाफ एम वी सी एम स्क्वायर प्लस हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर, उसके मैं लिख देता हूँ एक्सप्रेशन उसका। और फिर ये चीजें आ जाएंगी कि लॉस इन काइनेटिक एनर्जी जो आएगा उसको मिनिमाइज करना है अगर, तो वी ये होना चाहिए। लॉस इन काइनेटिक एनर्जी को मिनिमाइज करने के लिए अज्यूम ओमेगा इज गिवन, तो ये लॉस इन काइनेटिक एनर्जी को मिनिमाइज करने के लिए ये होना चाहिए। तो वो ओमेगा के फॉर्म में निकालो और ओमेगा को गिवन मान के काइनेटिक एनर्जी के एक्सप्रेशन को मिनिमाइज कर दो। ये V नॉट इक्वल टू R ओमेगा नॉट सिर्फ पहले दो पार्ट्स के लिए है, पहले दो पार्ट्स के लिए V नॉट इक्वल टू R ओमेगा नॉट है पहले दो पार्ट्स के लिए, ठीक है। तो बाद में हमें V नॉट और R ओमेगा नॉट का रिलेशन पूछा है टू मिनिमाइज द काइनेटिक एनर्जी। तो विद रिस्पेक्ट टू V नॉट उसका डेरिवेटिव लेके या संभव अल्जेब्रिकली उसको मिनिमाइज कर सकते हैं, एक बार एक्सप्रेशन बन जाए तो काइनेटिक एनर्जी की मिनिमम वैल्यू आ जाएगी। तो काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या बनेगा, काइनेटिक एनर्जी का जो एक्सप्रेशन है फाइनल फाइनल एक्सप्रेशन बनेगा काइनेटिक एनर्जी का हाफ एम वी सी एम स्क्वायर प्लस हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर। हमने पूरी रिजिड बॉडी पर कंबाइंड फार्मूला लगा दिया। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी डिस्क की होगी सिर्फ, और डिस्क की इनिशियल काइनेटिक एनर्जी होगी हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर हाफ एम वी सी एम स्क्वायर पहले लिखेंगे, हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर है ना ये, हाफ एम इंटू वी सी एम स्क्वायर प्लस हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर ऐसे लिखेंगे। तो ये लॉस इन काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा के इनिशियल माइनस के फाइनल, ऐसे लॉस इन काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा। लॉस इन काइनेटिक एनर्जी का जो एक्सप्रेशन है वो V नॉट के फॉर्म में आएगा, ओमेगा नॉट को कांस्टेंट मान के V नॉट के रेस्पेक्टिव उसको मिनिमाइज करना होगा। तो ये C और D पार्ट के लिए हम कर रहे हैं, C और D पार्ट, ठीक है। तो क्या करोगे, मैं लिख देता हूँ एक्सप्रेस लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी इन टर्म्स ऑफ V नॉट एंड ओमेगा नॉट, टेकिंग ओमेगा नॉट एज कॉन्स्टेंट मिनिमाइज काइनेटिक एनर्जी विद रेस्पेक्ट टू वेरिएबल वी नॉट। वी नॉट को वेरिएबल मान के काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मूले में उस एक्सप्रेशन को मिनिमम वैल्यू उसकी निकाल लेना। तो मिनिमम वैल्यू के लिए वी नॉट क्या होना चाहिए, जैसे होता है ना मैथमेटिक्स में कि एफ एक्स की मिनिमम वैल्यू के लिए एक्स को क्या होना चाहिए, फॉर वट वैल्यू ऑफ एक्स एफ एक्स विल बी मिनिमम, सो फॉर वट वैल्यू ऑफ वी नॉट लॉस विल बी मिनिमम, ये मैथमेटिकली निकल जाएगा। तो ये कैलकुलेशन वाला पार्ट है, मैथमेटिकल पार्ट है, इसको बाद में कर लेना, ठीक है। तो ब्रीफ में विद इन 30 सेकंड्स रिवाइज करते हैं, हमने इस क्वेश्चन में क्या किया, हमने इस क्वेश्चन में ये किया कि एक डिस्क मूव करती हुई आ रही थी और वो डॉट को स्टिक करके कंबाइंड बॉडी बन गया वो, और उसका कंबाइंड बॉडी का VCM और ओमेगा निकालने का हमारा काम था पहला। तो हमने क्या किया कि जो स्टिक कर जाते हैं तो उनका जो कॉमन सेंटर मास फाइनली हो जाता है कंबाइंड होने के बाद, उसके अबाउट हम एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाते हैं, एंड बिकॉज देर इज नो एक्सटर्नल इम्पल्स सो वी कैन अप्लाई लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन ऑन द सिस्टम। तो सिस्टम पर लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाया हमने, और सिस्टम पर ही एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाया, किस पॉइंट के अबाउट, सिस्टम के कंबाइंड सेंटर ऑफ मास के अबाउट। तो ये कंबाइंड सेंटर ऑफ मास यहाँ आ गया था, मासेज इक्वल थे और यहाँ से वो दोनों इक्वी डिस्टेंट थे, एम ऊपर था एम नीचे था। तो इस कंबाइंड सी एम के अबाउट हमने एंगुलर मोमेंटम कंजर्व किया सिस्टम का, और लीनियर मोमेंटम सिस्टम का कंजर्व कर दिया एक्स एक्सिस के अबाउट। दो इक्वेशंस बन गए, दो अननोन थे VCM और ओमेगा, दोनों निकल गए। एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला ठीक अप्लाई करना है, फाइनल डायग्राम में हम एक ऐसी रिजिड बॉडी का एंगुलर मोमेंटम निकाल रहे हैं जिसका हम सीएम के अबाउट निकाल रहे हैं, तो इसलिए आईसीएम ओमेगा सिंपली। तो सिस्टम का आईसीएम निकाला इसके अबाउट हमने डिस्क का पैरेललिक्सिस थ्योरम से, रॉड का पैरेललिक्सिस थ्योरम से। इनिशियल एंगुलर मोमेंटम में रॉड का जीरो था, डिस्क का एंगुलर मोमेंटम एक ऐसे पॉइंट के अबाउट निकालना था जो स्टेशनरी नहीं था। तो डिस्क के एंगुलर मोमेंटम को निकालने के लिए इस पॉइंट ए के अबाउट हमें जनरल फार्मूला लगाना पड़ा एंगुलर मोमेंटम का, आईसीएम ओमेगा प्लस एमवीसीएम आर परपेंडिकुलर डिस्क के ऊपर, ये जनरल फार्मूला हमें लगाना पड़ा, ठीक है।
तो इसी तरह का आप एक और क्वेश्चन ले लेते हैं जो कि टू डायमेंशनल है. वो क्वेश्चन वन डायमेंशनल था, ये क्वेश्चन टू डायमेंशनल है. टू डायमेंशनल मतलब इसमें VCM के दो कंपोनेंट होंगे, x कंपोनेंट और y कंपोनेंट. लीनियर मोमेंटम के दो कंपोनेंट होंगे, x कंपोनेंट और y कंपोनेंट, लेकिन कॉन्सेप्ट सिमिलर लगेंगे. ये दो क्वेश्चन हम डिटेल में डिस्कस कर लेंगे तो रोटेशन में जो डिफिकल्ट पार्ट होता है हमारा कोलिजन वाला वो कवर हो जाएगा. फिर और आधे घंटे में हम उसको कोई फोर्स का क्वेश्चन कर सकते हैं, डायनेमिक्स का क्वेश्चन कर सकते हैं उसके बाद. तो क्या है इसमें पढ़ा सबने, ए थिन यूनिफॉर्म स्क्वायर शेप प्लेट ऑफ लेंथ एल एंड मास 4m. इसके जो साइड लेंथ है वो एल है और इसका मास जो है वो 4m है और ये स्मूथ हॉरिजॉन्टल टेबल प्लेट रेस्ट पर पड़ी हुई है. सारा इमेजिन कर लो ठीक से. एंड देयर आर टू पार्टिकल्स ऑफ मास m ईच ट्रेवलिंग एट स्पीड v ईच स्ट्राइकिंग द प्लेट साइमल्टेनियसली. वन पार्टिकल इज कमिंग टूवर्ड्स नेगेटिव y एक्सिस फ्रॉम टॉप एंड स्टार्ट हिट्स द लेफ्ट कॉर्नर, लेफ्ट टॉप कॉर्नर. द अदर पार्टिकल इज कमिंग टूवर्ड्स ए पॉजिटिव x एक्सिस एंड हिट्स द लोअर लेफ्ट कॉर्नर. तो यहां पर भी वही है कि पार्टिकल्स स्टिक टू इट. तो मैंने बोला था अभी स्टिक वाले में ये कॉन्सेप्ट लगाएंगे कि सिस्टम का सेंटर ऑफ मास जहां है उसके अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करेंगे. और मैं इसको बात को कम से कम 7-8 बार बोल चुका हूं, सबको याद हो गया होगा कि ऐसे क्वेश्चन में जहां पार्टिकल स्टिक कर जा रहा है रिजिड बॉडी पर जाके, एक पार्टिकल कर रहा था पीछे या दूसरा पार्टिकल कर रहा है पीछे, डिस्क स्टिक कर रही थी, तो जब दो रिजिड बॉडी स्टिक कर जाती है तो उनके कॉमन सेंटर मास के अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कर देना चाहिए. क्योंकि एक्सटर्नल इंपल्स यहां भी कोई नहीं है और एक्सटर्नल इंपल्स नहीं है तो एक्सटर्नल एंगुलर इंपल्स भी कैसे क्रिएट होगा भाई. फोर्स होता है तो टॉर्क क्रिएट होता है, लीनियर इंपल्स होता है तो एंगुलर इंपल्स क्रिएट होता है. यहां तो इंपल्स एक दूसरे पर लगा रहे हैं, पार्टिकल और स्क्वायर प्लेट एक दूसरे पर लगा रहे हैं पॉइंट ए पर. यहां पर भी लीनियर इंपल्स होगी पार्टिकल वन और स्क्वायर प्लेट में, यहां पर भी लीनियर इंपल्सेस होंगी पार्टिकल टू और स्क्वायर प्लेट में. तो देखो यहां अगर इंडिविजुअल इंपल्स डायग्राम्स बनाने जाओगे तो बड़ी कॉम्प्लिकेशन में फंस जाओगे, क्योंकि यहां जो इंपल्स होगी उसका कोई मैग्नीट्यूड भी नहीं पता है, उसका डायरेक्शन भी नहीं पता है. तो यहां जो इंपल्स होगी उसका मैग्नीट्यूड भी नहीं मालूम, उसका डायरेक्शन भी नहीं मालूम, तो उस इंपल्स के दो कंपोनेंट लेने पड़ेंगे. यहां पर जो इंपल्स होगी उसका भी मैग्नीट्यूड नहीं पता, डायरेक्शन नहीं पता, उसके भी दो कंपोनेंट लेने पड़ेंगे. तो अगर आप इंपल्स को एज एन अननोन इंट्रोड्यूस करोगे तो आपको चार अननोन लेने पड़ेंगे, क्योंकि यहां जो इंपल्स होगा उसके भी दो अननोन कंपोनेंट्स होंगे, यहां जो इंपल्स होगा उसके भी दो अननोन कंपोनेंट्स होंगे. तो इंपल्स मोमेंटम मेथड से अगर इस क्वेश्चन को करेंगे, जो हमारा जो मेथड था, हमारे जो आइडियाज थे, उन आइडियाज में ये जो 4 और 5 होता है इसको हम बोलते हैं इंपल्स मोमेंटम थ्योरम्स, इंपल्स मोमेंटम इक्वेशंस या इंपल्स मोमेंटम थ्योरम्स. इंपल्स मोमेंटम थ्योरम से अगर इस क्वेश्चन को करेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा. इंपल्स मोमेंटम थ्योरम से उसी क्वेश्चन को करना चाहिए जिसमें इंपल्स गिवन हो या फिर जिसमें इंपल्स कैलकुलेट करनी हो, उस क्वेश्चन को हमें इंपल्स मोमेंटम थ्योरम से करना चाहिए. समझ में आ रहा है किस क्वेश्चन को हमें इंपल्स मोमेंटम थ्योरम से करना चाहिए? इंपल्स मोमेंटम थ्योरम से हमें उसी क्वेश्चन को करना चाहिए जिसमें इंपल्स गिवन हो या इंपल्स कैलकुलेट करना हो. और अगर वेलोसिटीज गिवन है और वेलोसिटीज ही कैलकुलेट करनी है तो उस क्वेश्चन को किससे करना चाहिए हमें? उसको हमें कंजर्वेशन थ्योरम से करना चाहिए. तो हमारे ये दो क्वेश्चन जो हम ले रहे हैं अभी, इनमें इंपल्स गिवन नहीं है, कैलकुलेट नहीं करनी है, इसलिए मैं कंजर्वेशन लीनियर मोमेंटम यूज कर रहा हूँ, कंजर्वेशन एंगुलर मोमेंटम यूज कर रहा हूँ. रेस्टिट्यूशन का कोई रोल इसमें है नहीं, क्योंकि रेस्टिट्यूशन की कोई वैल्यू हमें नहीं गिवन है. वैसे भी ये रफ सर्फेसिस हैं, कहीं स्मूथ नहीं लिखा है, और रेस्टिट्यूशन का इक्वेशन हमें स्मूथ सर्फेसिस में यूज करना चाहिए. ठीक है, तो इसमें भी स्टिक कर रहे हैं एक दूसरे पर दोनों. तो इसका डायग्राम बनाते हैं जैसे बात हुई थी हमारी, क्या निकालना है वो देख लेंगे बाद में. अब डायग्राम बनाना शुरू करते हैं, क्वेश्चन सबको क्लियर हो गया होगा. तो अब मैं पहले बना रहा हूँ इनिशियल वेलोसिटीज का डायग्राम. तो ये स्क्वायर प्लेट है, ये पार्टिकल यहाँ से आ रहा है, ये आ रहा है वी नॉट से, ठीक है, और एक पार्टिकल यहाँ से आ रहा है और ये आ रहा है वी नॉट से ऐसे. इसका मास m है, प्लेट का मास 4m है. तो ये क्या हुआ हमारा, बताया था ना क्या बनाते हैं सबसे पहले, ये हुआ हमारा डायग्राम ऑफ इनिशियल वेलोसिटीज. ठीक है, अब एक डायग्राम बनाएंगे डायग्राम ऑफ फाइनल वेलोसिटीज. तो फाइनल वेलोसिटीज का जब डायग्राम बनाएंगे तो ये पार्टिकल्स की वेलोसिटी तो दिखाएंगे नहीं हम, क्योंकि पार्टिकल्स की वेलोसिटी तो डिस्क के साथ चिपक गया पार्टिकल, और ये वाला पार्टिकल यहाँ चिपक गया डिस्क के साथ, ये इधर आ गया इधर आ गया, तो ये डिस्क का पार्ट बन गया है. अब इसको हम एक कंबाइंड रिजिड बॉडी देखेंगे, कंबाइंड बॉडी की तरह हम इसको देखेंगे.
तो जब इसका फाइनल वेलोसिटी का डायग्राम बनाएंगे तो कंबाइंड बॉडी का बनाएंगे, तो कंबाइंड बॉडी का ना सीएम कैलकुलेट कर लेते हैं पहले। देखो तो इसका सीएम कैलकुलेट करना बहुत आसान होगा। कैसे? ये मास एम है, ये मास एम है, इन दोनों का सीएम यहां हो जाएगा, तो यहां एक 2m रख दो। क्या करो, उन दोनों को हटा के यहां एक 2m रख दो, ये आसान तरीका है। और स्क्वायर प्लेट का मास यहां रख दो 4m। कैसे निकालोगे सीएम? वो दोनों जो m थे उनका मास कंबाइन करके उनके सीएम पर रख दिया, प्लेट का सारा यहां रख दिया 4m, तो एक 2m एक 4m, तो बीच में कहीं यहां पर सेंटर ऑफ मास होगा इसका मतलब, और वो 2:1 के रेशियो में डिवाइड करेगा इसको। तो ये जो लेंथ है ये l बाय 2 है, ये पूरी लेंथ l गिवन थी ना, तो l बाय 2 को लेफ्ट साइड से हमें लेफ्ट साइड से 2/3 में डिवाइड करना है और राइट साइड से 1/3 में। तो l बाय 2 का 1/3 होता है l बाय 6। तो यहां पर मैं सेंटर ऑफ मास बना रहा हूं और ये जो डिस्टेंस है ये मैं लिख रहा हूं l बाय 6। ये l है तो ये l बाय 6 होगा, ये कंबाइंड सेंटर ऑफ मास है। जल्दी से रिवाइज करा रहा हूं फिर से कि ये m था एक और ये m था एक, तो इनका कंबाइंड मास आ गया इनके मिड पॉइंट पर 2m और यहां है 4m। तो सेंटर ऑफ मास जो होता है वो हैवियर बॉडी के क्लोज होता है, तो हैवियर बॉडी के यहां पर ये 2:1 में डिवाइड करना चाहिए क्योंकि मासेस की रेशियो 1:2 है, तो सेंटर मास डिवाइड करेगा 2:1 में। तो 2:1 का मतलब लेफ्ट वाले से 2/3 और राइट वाले से 1/3, तो स्क्वायर प्लेट से 1/3 डिस्टेंस पर मैंने ये सेंटर मास बना दिया। कितना सेपरेशन है इन दोनों में, ये कितना है एल बाय 2, तो एल बाय 2 का 1/3 एल बाय 6, ऐसे कर दिया मैंने ये। ठीक है, अब कुछ लोग अगर ऐसे करना चाहें तो कर सकते हैं, भाई इसको 4m लिया हुआ है और इसको 2m लिया हुआ है, तो सेंटर मास को कोऑर्डिनेट वाले फॉर्मूले से करें तो 4m into 0, जहां 4m है उसको ओरिजिन ले लिया, 2m into minus l by 2 upon 2m plus 4m। तो ऐसे करोगे तो minus l by 6 देखो आ रहा है, m1 x1 plus m2 x2 upon m1 plus m2 से करना चाहोगे तो आ जाएगा, तो ये तो कर ही लेंगे सब लोग। ठीक है, तो अब ये जो फाइनल कॉमन सेंटर ऑफ मास आ गया इसकी वेलोसिटी को मैं यहां दिखा रहा हूं vcm, कॉमन सेंटर ऑफ मास ऑफ कॉमन सेंटर ऑफ मास, बार बार वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूं कि कंफ्यूजन ना हो जाए। हम cm वर्ड प्लेट के लिए यूज नहीं कर रहे हैं, प्लेट प्लस पार्टिकल्स कंबाइंड सिस्टम के लिए यूज कर रहे हैं, कॉमन सिस्टम सेंटर ऑफ मास कह सकते हैं। ठीक है, और इसी कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो एंगुलर वेलोसिटी होगी उसको ले लेते हैं अननोन। तो ये हमारे दो अननोन हो गए हैं VCM और ओमेगा। तो इनको निकालने के लिए जैसे बात हुई थी अभी कि लीनियर मोमेंटम को कंजर्व कर सकते हैं। ठीक है, देयर इज नो एक्सटर्नल इंपल्स और हेंस एंगुलर इंपल्स एक्टिंग, ना तो एक्सटर्नल इंपल्स है कोई और ना एंगुलर इंपल्स है कोई। यहां मैंने क्वेश्चन का आंसर लिखा हुआ है, बाद में जब कैलकुलेट करोगे तो इसको लिख सकते हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, यहां पर लिखा हुआ है ब्रीफ में SQPS, मतलब पहले पार्ट को S से ज्वाइन करना है, दूसरे को, ये मैचिंग का क्वेश्चन है, दूसरे को Q से, तीसरे को P से, चौथे को S से। ठीक है, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन भी कर सकते हैं किसी भी पॉइंट के अबाउट, लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन भी कर सकते हैं। तो लीनियर मोमेंटम अगर कंजर्व करेंगे तो हम यहां पर ऐसा कर सकते हैं कि वेक्टर फॉर्म में ही कर दें इसको अगर, तो अगर वेक्टर फॉर्म में करेंगे तो माइनस -mv0j प्लस mv0i इनिशियल एंगुलर इनिशियल लीनियर मोमेंटम है और फाइनल लीनियर मोमेंटम क्या हो जाएगा, फाइनल टोटल मास हो जाएगा 6m, सो 6m इनटू vcm। तो ऐसा करने से स्ट्रेट अवे vcm की वैल्यू आ जाएगी, तो vcm की वैल्यू यहां पर आ जाएगी -v0/3j प्लस v0/6i। तो ये लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन से सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी तो एकदम आ गई। अगर हमें सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकालनी है तो ये आंसर तो ऐसे ही हो गया पूरा। अब ओमेगा निकालने के लिए क्या करना है हमें, ओमेगा निकालने के लिए हमें एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन करना है, तो हम एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन करेंगे, सिग्मा लगा रहा हूँ, सिग्मा का मतलब सिस्टम का, एंगुलर मोमेंटम सिस्टम का कंजर्व करेंगे अबाउट सिस्टम सेंटर ऑफ मास, सिस्टम के सेंटर ऑफ मास के अबाउट एंगुलर मोमेंटम इनिशियल इक्वल टू फाइनल करेंगे। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम में तो हमें पार्ट इंडिविजुअली लेना पड़ेगा, तो स्क्वायर प्लेट का 0, एक पार्टिकल का क्या होगा, देखो एम वी नॉट को घुमाओगे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो क्या बन रहा है, उसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करोगे, देखो बताओ क्या बन रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करोगे, परपेंडिकुलर डालोगे तो एम वी नॉट एल बाय 2, कैसे बन रहा है ये, एंटी क्लॉकवाइज बन रहा है, इसको पॉजिटिव ले लिया, दूसरा भी एंटी क्लॉकवाइज बन रहा है, वो भी एम वी नॉट एल बाय 2 बन रहा है एंटी क्लॉकवाइज, इसलिए उसको भी पॉजिटिव ले लिया। क्या हो रहा है देखो, इसके ऊपर यहां से परपेंडिकुलर डाला, ये था ना सेंटर, सॉरी ये गलत हो गया, ये अगर मैं इसके ऊपर परपेंडिकुलर डालूंगा कॉमन सेंटर ऑफ मास से तो ये तो एल बाय 2 बनेगा,
लेकिन इसके ऊपर अगर परपेंडिकुलर डालूंगा तो ये एल बाय सिक्स नहीं बनेगा, उसका डबल बनेगा, टू एल बाय सिक्स बनेगा। देखो ये टू एल बाय सिक्स बनेगा यहां से डिस्टेंस, ये गलत लिख दिया है, इसको ठीक करता हूँ। ट्वाइस ऑफ एल बाय सिक्स बनेगा ये, फिर से देख लो एक बार। यहां है कॉमन सेंटर ऑफ मास, यहां है कॉमन सेंटर ऑफ मास, तो यहां से जब परपेंडिकुलर डालोगे तो ये परपेंडिकुलर की लेंथ ट्वाइस एल बाय सिक्स बनेगी। एल बाय सिक्स था ना यहां से लेफ्ट, तो उधर का बनेगा ट्वाइस एल बाय सिक्स, और यहां से जब परपेंडिकुलर इसके ऊपर डालोगे तो ये एल बाय टू ही बनेगा, और ये क्या बनेगा, ये बनेगा ट्वाइस एल बाय सिक्स। तो ऊपर वाला जो पार्टिकल है उसकी वेलोसिटी पर परपेंडिकुलर डालूंगा तो ट्वाइस एल बाय सिक्स बनेगा, नीचे वाले पार्टिकल की वेलोसिटी पर परपेंडिकुलर डालूंगा तो एल बाय टू बनेगा, और ये दोनों का जो रोटेटिंग सेंस है वो एंटी क्लॉकवाइज है, तो ये एंटी क्लॉकवाइज एंगुलर मोमेंटम होगा दोनों का, रॉड का प्लेट का जीरो हो गया। फाइनल डायग्राम में क्या करेंगे, फाइनल डायग्राम में तो हम कंबाइंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेके सिंपली इसको ओमेगा ऐसे डाल देंगे। दिस इज सिस्टम आई सी एम अबाउट सिस्टम सी एम, कंबाइंड सिस्टम का मतलब कंबाइंड, कंबाइंड सेंटर मास के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, वो हमें निकालना पड़ेगा पैरेललिक्सिस थ्योरम से, हमें निकालना पड़ेगा वो हमने निकाल लिया तो क्वेश्चन खत्म हो गया। वी सी एम पहले निकाल चुके हैं, ओमेगा यहाँ से आ जाएगा, सो ओवरऑल इट इज नॉट सच अ डिफिकल्ट क्वेश्चन। तो वो आई सी एम निकालने के लिए क्या करोगे, वो आई सी एम निकालने के लिए पहले स्क्वायर प्लेट का लोगे, स्क्वायर प्लेट का, अब अगर स्क्वायर प्लेट का लोगे, देखो ये वाला स्क्वायर प्लेट का क्या होगा, ये एल है ये एल है, तो स्क्वायर प्लेट का एक रेक्टेंगुलर प्लेट का होता है ना एम बाय ट्वेल्व इंटू एल स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, तो एल स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर कर देंगे अगर तो वो टू एल स्क्वायर हो जाएगा, तो ये एम एल स्क्वायर बाय सिक्स हो जाएगा। ये देखो एम बाय ट्वेल्व इंटू एल स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होता है एक प्लेट का, तो दोनों को एल कर देंगे अगर तो एम एल स्क्वायर बाय सिक्स हो जाएगा, तो ये प्लेट का हो गया एम एल स्क्वायर बाय सिक्स। और इंडिविजुअल पार्टिकल्स का अगर निकालोगे, ये एम एल स्क्वायर बाय सिक्स उसका अपने सी एम के अबाउट हुआ है, तो अब सिस्टम के सी एम के अबाउट निकालने के लिए फिर से पैरेललिक्सिस थ्योरम पर जाना पड़ेगा। सिस्टम के सी एम के लिए अब सिस्टम का जो डिस्टेंस था वो देखा था तुमने एल बाय सिक्स था, तो ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका प्लेट का। पार्टिकल्स का तो ऊपर डिस्टेंस देखते हैं सिर्फ सीधा, तो पार्टिकल्स के लिए तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस हमें देखना पड़ेगा, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये हमने देखा था अभी एल बाय टू था, ये एल बाय थ्री था, टू एल बाय सिक्स था ना, तो एल स्क्वायर बाय फोर प्लस एल स्क्वायर बाय नाइन, ये बन रहा है डिस्टेंस, तो ये ट्वाइस एम एल स्क्वायर बाय फोर प्लस एल स्क्वायर बाय नाइन, तो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा सिस्टम का अपने सिस्टम के सी एम के अबाउट, तो पार्टिकल्स का प्लस प्लेट का वो ऐड करना है हमें, थोड़ा ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि देखो मास प्लेट का 4m था, अभी ऑलरेडी देखो ऐसे मिस्टेक्स हो जाती है, 4m था तो मैंने इसको m ले लिया मास को, तो ये 4m है, बाहर 4 लगा देता हूँ, या तो ऐसे होगा, प्लेट का मास था 4m, तो फॉर्मूला होता है मास बाय 12 इंटू एल स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर, तो मास बाय 6 इंटू एल स्क्वायर, तो 4m एल स्क्वायर बाय 6 प्लस मास इंटू पैरेललिक्सिस थ्योरम, तो पैरेललिक्सिस थ्योरम के लिए हमें देखो यहां से जाना पड़ेगा, इधर हमें निकालना है इस पॉइंट के अबाउट, तो पैरेललिक्सिस थ्योरम लगानी पड़ेगी, ये प्लेट का पहले आई सी एम प्लस, ये देखो यहां से यहां जाना पड़ेगा, ये है ना डिस्टेंस, ये डिस्टेंस है एल बाय 6, तो पैरेललिक्सिस थ्योरम लगानी पड़ेगी। इसलिए पार्टिकल्स का दोनों का, यहाँ एक पार्टिकल है यहाँ एक पार्टिकल है, दोनों पार्टिकल्स का डिस्टेंस देखा कॉमन सेंटर ऑफ मास से, पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया सिंपली एम आर स्क्वायर होता है, तो वो डिस्टेंस आ गया एल स्क्वायर बाय फोर प्लस एल स्क्वायर बाय नाइन का स्क्वायर रूट। तो ये अब हम आई सी एम डाल के, तो वी कैन फाइंड ओमेगा एंड वी सी एम, तो पहले आ ही चुका है, ये दोनों निकल जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं एंगुलर वेलोसिटी पूछी है पहले, तो एंगुलर वेलोसिटी तो हमने निकाला है अभी, एक्सप्रेशन बना लिया, ये निकल आएगी एक्स कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास, सेंटर ऑफ प्लेट, सेंटर ऑफ प्लेट, प्लेट के सेंटर का वेलोसिटी कंपोनेंट्स पूछा है हमने, तो वीसीएम निकाला है अभी, सेंटर ऑफ मास की कॉमन सेंटर का सिस्टम सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकली है अभी, सिस्टम सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी को यूज करके प्लेट का जो सेंटर है लेट अस कॉल इट ओ, उसकी वेलोसिटी हम निकाल सकते हैं, प्लेट का सेंटर है ओ सपोज, क्योंकि उसमें फिर हमें वो करना पड़ेगा कि सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी मिलेगी ओ को प्लस
रिजिड बॉडी में किसी भी पॉइंट की वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, तो देखो वो कॉन्सेप्ट यूज होगा। ठीक है, टू फाइंड वेलोसिटी ऑफ एनी पॉइंट इन ए रिजिड बॉडी, तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी उसको देनी पड़ती है, और क्या करना पड़ता है हमें, और साथ में ओमेगा क्रॉस आर, वेयर आर क्या है, आर इज द पोजीशन वेक्टर ऑफ ए फ्रॉम सी एम, सी एम से जिस पॉइंट की वेलोसिटी आपको निकालनी है उसका पोजीशन वेक्टर जाएगा ऐसे, और उसको ओमेगा से क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे। बेसिकली वेलोसिटी ऑफ ए अगर आप मैग्नीट्यूड के फॉर्म में बात करो तो ये वेलोसिटी हो जाती है वी सी एम प्लस आर ओमेगा, ऐसे हो जाती है, और आर ओमेगा का जो डायरेक्शन है वो ओमेगा के अकॉर्डिंगली आता है। यस, तो अब यहां पर यही एप्लीकेशन है, एक रिजिड बॉडी है जिसके सेंटर ऑफ मास का हमें पता है वेलोसिटी, और उसमें किसी और पॉइंट की हमें निकालनी है, तो यही एप्लीकेशन तो यहां करने जा रहे हैं हम, तो ऐसे निकाल लेंगे उसको। अगर आप वेक्टर से निकालना चाहते हो तो वेक्टर से निकाल लोगे, ये सेंटर ऑफ मास है और ये पॉइंट ओ है, और पॉइंट ओ का जो पोजीशन वेक्टर यहां से जा रहा है ये वेक्टर है एल बाय सिक्स आई कैप, तो वेलोसिटी ऑफ वेक्टर ओ विल बी वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास प्लस ओमेगा क्रॉस आर, तो वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ मास वो पहले हम निकाल ही चुके हैं, ओमेगा जो है हमारा, ओमेगा हमारा एंटी क्लॉकवाइज है, तो एंटी क्लॉकवाइज का मतलब बाहर की तरफ निकलेगा उसका एरो, तो ओमेगा को हम रख सकते हैं ओमेगा के कैप, और ये पोजीशन वेक्टर ये जो निकाला ये एल बाय सिक्स आई कैप है, तो ऐसे हम वेलोसिटी निकाल सकते हैं। वी सी एम की वैल्यू ऊपर आ ही चुकी है वेक्टर फॉर्म में, माइनस वी नॉट बाय सिक्स माइनस वी नॉट बाय थ्री, तो फाइनली क्या हो जाएगा ये वी नॉट बाय सिक्स माइनस वी नॉट बाय थ्री जे कैप, ये वी सी एम हो गया, प्लस ओमेगा वेक्टर क्रॉस आर वेक्टर, तो यहां से अगर करोगे तो ये के क्रॉस आई, के क्रॉस आई इज एक्चुअली जे, तो वो जे की एक टर्म आएगी, तो वी नॉट बाय सिक्स आई कैप, वहां से एक जे का टर्म आएगा ओमेगा एल बाय सिक्स, तो ये प्लस हो जाएगा ओमेगा एल बाय सिक्स माइनस वी नॉट बाय थ्री जे कैप, तो यहां पर ओमेगा की वैल्यू निकाल के सब्स्टिट्यूट करनी पड़ेगी, ओमेगा पहले हम निकाल चुके हैं ना यहां से, तो ओमेगा को वहां से निकालना, ये कैलकुलेशन करना, यहां से ओमेगा की वैल्यू निकालना आईसीएम की वैल्यू डाल के, देखो आईसीएम यहां निकल ही गया था ना सारा, इस आईसीएम को पूरे को यहां डाल के ओमेगा की वैल्यू निकल आएगी, और उस ओमेगा की वैल्यू को फिर यहां डाल देंगे, तो पॉइंट ओ जो कि प्लेट का अपना सेंटर ऑफ मास था, प्लेट का अपना सेंटर, उसकी वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट तो स्ट्रेट अवे आ गया है, वाई कंपोनेंट ऐसे निकलेगा, एक्स कंपोनेंट वाला पार्ट हमारा आ ही गया है, तो एक्स कंपोनेंट वाले पार्ट में तो ये आंसर आ गया है क्यू बी का। ठीक है, वेलोसिटी ऑफ वर्टेक्स ए रिलेटिव टू वर्टेक्स बी, ए की वेलोसिटी बी के रिलेटिव, अभी एक और पार्ट है को भी कर लेते हैं, क्योंकि हर पार्ट को करने से कुछ कुछ हमारे आइडियाज रिवाइज हो रहे हैं। अगर ये ए है और ये बी है, वेलोसिटी ऑफ ए रिलेटिव टू बी क्या है, वेलोसिटी ऑफ ए रिलेटिव टू बी, ये किसी भी बॉडी में ऐसा होता है कि ए की वेलोसिटी अगर बी के रिलेटिव निकालनी है, अगर ए की वेलोसिटी बी के रिलेटिव निकालनी है, तो सिंपली ओमेगा क्रॉस पोजिशन वेक्टर ऑफ ए रिलेटिव टू बी, ये हो जाता है, ये क्या है, ये है पोजिशन वेक्टर ऑफ ए रिलेटिव टू बी, ये जनरल फार्मूला है भाई, बी के रिलेटिव एंगुलर वेलोसिटी निकालनी है तो एक तरह से बी को रेस्ट पे करके सोचना है, तो बी को अगर मैंने रेस्ट पे कर दिया तो ए जो रोटेट करेगा बी के अराउंड सर्कुलर मोशन में रोटेट करेगा, तो सर्कुलर मोशन का ही फार्मूला है ये, वी इक्वल टू आर ओमेगा, वही है ये और कुछ नहीं है, तो ये वेलोसिटी आ जाएगी इजीली, ओमेगा हम निकाल ही चुके हैं, तो ओमेगा के कैप क्रॉस पोजिशन वेक्टर ऑफ ए विद रेस्पेक्ट टू बी, तो ये अपवर्ड डायरेक्शन में है, तो ये एल जे कैप हो जाएगा। तो ये भी निकल आएगा, ये जनरल फार्मूला है, किसी भी पॉइंट की वेलोसिटी रिजिड बॉडी में किसी दूसरे पॉइंट के अबाउट निकालनी है, तो जिस पॉइंट के अबाउट निकालनी है वहां से उस पॉइंट तक पोजीशन वेक्टर जाएगा जिसकी वेलोसिटी निकालनी है, वेलोसिटी ए की निकालनी है बी के रिलेटिव, तो बी से ए जाएगा पोजीशन वेक्टर, या बना देते हैं इसको ऐसे जाएगा, ये ऐसे जाएगा पोजीशन वेक्टर ऑफ ए विद रिस्पेक्ट टू बी, इसका अगर ओमेगा से क्रॉस प्रोडक्ट ले लेंगे तो वेलोसिटी आ जाएगी,
एक तरह से ये पॉइंट क्या होगा, ये पॉइंट बी के रिलेटिव सर्कुलर मोशन में घूमेगा, ये पॉइंट बी के रिलेटिव सर्कल में घूमेगा। तो आर ओमेगा है सिंपली यार, आर ओमेगा है, ओमेगा को आर से एल से मल्टीप्लाई करो तो भी आ जाएगा, एक ही बात है वो। देखो जे के क्रॉस जे क्या बन रहा है, ये आर ओमेगा ही तो है, ये के क्रॉस जे क्या बन रहा है, के क्रॉस जे आई कैप बन रहा है, तो आर ओमेगा है और कुछ नहीं है सिंपली। ओमेगा तो वहां निकल ही रहा था ऊपर, उसको एल से मल्टीप्लाई करना है बस, तो इस पार्ट का आंसर आ जाएगा। तो काफी सारे कॉन्सेप्ट देखो इस क्वेश्चन में यूज हो गए हैं। सबसे पहले तो हमने दो क्वेश्चन किए हैं सिमिलर, इनमें सिमिलर कॉन्सेप्ट बनाया हमने कि अगर कोई रिजिड बॉडी कोलाइड करके स्टिक कर जाती है तो उनका जो कॉमन सेंटर ऑफ मास है सिस्टम का, उसके अबाउट हमें एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करना चाहिए और सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व करना चाहिए। इन दो इक्वेशन से, एक से वीसीएम आ जाता है सेपरेटली, कंबाइन भी नहीं करना पड़ता इक्वेशन को। लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन से वीसीएम आ रहा था दोनों क्वेश्चन में, और एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन की इक्वेशन से ओमेगा आ रहा था, ठीक है। और अगर बॉडीज कंबाइन ना करें तो हमें फिर इंडिविजुअली करना पड़ता है। ठीक है, तो ये लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन था। लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन कैसे लगाया हमने, इस पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम, इस पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम और प्लेट का इनिशियल, तीनों का इनिशियल देखा तो यहां पर जीरो था, यहां पर मुझे एक जीरो भी लगाना चाहिए ऐसे। जीरो प्लेट के लिए है, जीरो किसके लिए, प्लेट के लिए। स्क्वायर प्लेट का क्या है इनिशियल लीनियर मोमेंटम जीरो, ये लीनियर मोमेंटम है इस पार्टिकल का, ठीक है, ये लीनियर मोमेंटम है इस पार्टिकल का, और ये क्या है, ये सिस्टम का लीनियर मोमेंटम, सिस्टम का मास, सिस्टम का मास और सिस्टम का वीसीएम। सिस्टम का मास 6m हो गया था और सिस्टम का वीसीएम ये अननोन है, तो सिस्टम का वीसीएम स्ट्रेट अवे आ गया इससे, उसका एक्स कंपोनेंट भी आ गया। ये दो पार्ट में भी कर सकते थे कि एक्स कंपोनेंट को अलग कंजर्व करो और वाई कंपोनेंट को अलग कंजर्व करो, तो ऐसे कर सकते थे कि वीसीएम का एक्स कंपोनेंट ऐसे लिया और वीसीएम का वाई कंपोनेंट ऐसे लिया, ऐसे भी कर सकते थे। तो एक्स के लॉन्ग अलग कंजर्वेशन लगाई, वाई के लॉन्ग अलग कंजर्वेशन लगाई, तो एक्स के लॉन्ग लगाएंगे तो वी नॉट बाय 3 आएगा, वाई के लॉन्ग लगाएंगे तो वी नॉट बाय 6 आएगी सेंटर मास की वेलोसिटी, वैसे जो भी आएगी उसके अकॉर्डिंगली दो पार्ट में भी कर सकते थे, मैंने वेक्टर फॉर्म में कर दिया। सिमिलरली अब एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन क्या किया, कॉमन सेंटर मास के अबाउट किया, ये कॉमन सेंटर मास था, तो पूरे सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना पड़ा कॉमन सेंटर मास के अबाउट, दोनों पार्टिकल्स का और प्लेट का ऐड करना पड़ा, वो यहाँ पर किया, वो यहाँ डाल दिया। और एंगुलर मोमेंटम निकालेंगे तो पार्टिकल के लिए क्या होता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस डालना पड़ता है, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो 2l/6 था इस पार्टिकल के लिए, और इसके लिए l/2 था, इसलिए 2l/6 l/2 ऐसे था, ठीक है। तो ये एक ही क्वेश्चन से वीसीएम आ गया, एक से ओमेगा आ गया, जब वीसीएम और ओमेगा आ गए तो बाकी चीजें भी आ जाएंगी, जैसे काइनेटिक एनर्जी किसी ने नहीं पूछी थी, वो भी निकाल सकते थे इनिशियल और फाइनल। यहां पूछी है वेलोसिटी ऑफ सेंटर ऑफ द प्लेट, स्क्वायर प्लेट के सेंटर की वेलोसिटी, तो ये जनरल कॉन्सेप्ट हमने रिवाइज किया कि किसी भी पार्टिकल की वेलोसिटी अगर निकालनी है रिजिड बॉडी में और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी गिवन है, ओमेगा गिवन है, तो ये यूज करते हैं। यूजुअली ऐसा होता है वीसीएम और ओमेगा गिवन होता है और किसी पार्टिकल की वेलोसिटी पूछी होती है, तो ये वही चीज है कि पार्टिकल की वेलोसिटी के लिए सेंटर ऑफ मास, ये जो दूसरा टर्म है ये है पार्टिकल की वेलोसिटी सीएम के रिलेटिव प्लस उसमें सीएम की वेलोसिटी ऐड कर दी है हमने, ये ठीक है। तो इसी तरह से इसको निकाल लिया, फिर ए की वेलोसिटी पूछी थी बी के रिलेटिव, तो एक बी के रेफरेंस फ्रेम में ए सर्कुलर मोशन में ट्रेवल करेगा तो ए की वेलोसिटी एल ओमेगा हो जाएगी, एल उसके सर्कुलर रेडियस हो जाएगा, सिंपली एल ओमेगा हो जाएगी। ऐसे कर लो या आप क्रॉस प्रोडक्ट से कर लो, सर्कुलर मोशन में ये रिलेशन होता है वेलोसिटी में और ओमेगा में, सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी ऑफ ए पार्टिकल इन सर्कुलर मोशन इज ओमेगा क्रॉस आर वेक्टर फ्रॉम सेंटर ऑफ सर्कल, ठीक है। अब ऐसा करते हैं, एक ऐसा भी एग्जांपल कर लेते हैं, एक ऐसा भी एग्जांपल कर लेते हैं जिसमें पार्टिकल स्टिक नहीं कर रहा है। तो ऐसा एग्जांपल करते हैं कि एक पार्टिकल आ रहा है यहाँ यू वेलोसिटी से एम, और दूसरा पार्टिकल आ रहा है एक और नीचे से आ रहा है और वो आ रहा है 2u से, और रॉड का मास है सपोज 2m, तो इंपैक्ट के बाद इस पार्टिकल की वेलोसिटी उसको अननोन लेना पड़ेगा, इस पार्टिकल की वेलोसिटी उसको भी अननोन लेना पड़ेगा, रॉड के सेंटर मास की वेलोसिटी उसको भी अननोन लेना पड़ेगा, और रॉड का ओमेगा ऐसे लेना पड़ेगा। तो इसमें क्या है कि पार्ट इट इज सपोज ई इज गिवन, रेस्टिट्यूशन कोफिशिएंट इज गिवन, तो इट इज ई इज नॉट इक्वल टू जीरो, इट मीन्स पार्टिकल्स आर नॉट स्टिकिंग टू द रॉड, पार्टिकल्स नॉट स्टिकिंग टू रॉड, तब क्या करेंगे,
तब ऐसे करना ठीक रहेगा कि रॉड का ओमेगा ले लें हम, ओमेगा ऑफ रॉड, ठीक है, और ये VCM भी किसका ले लें, रॉड के सेंटर ऑफ मास का। सिस्टम के सेंटर ऑफ मास की बात ही नहीं करूंगा इसमें, हमने सिस्टम के सेंटर ऑफ मास की बात नहीं करेंगे इसमें हम, उसकी बिल्कुल मतलब नहीं बन रहा उसका, उसका कोई मजा खराब हो गया सारा उसका, सिस्टम के सेंटर ऑफ मास का नहीं करना। तो उसमें हम क्या करेंगे, अब इसमें भी देखो देयर इज नो एक्सटर्नल इंपल्स, इसमें भी कोई एक्सटर्नल इंपल्स नहीं है सिस्टम पर, सिस्टम पर कोई एक्सटर्नल इंपल्स नहीं है, इस सिस्टम पर कोई एक्सटर्नल इंपल्स नहीं है। तो इसका एक तो लीनियर मोमेंटम कंजर्व करेंगे, तो लीनियर मोमेंटम कंजर्व करना तो बहुत आसान होगा, लीनियर मोमेंटम तो ऐसे कंजर्व हो जाएगा, एम वी वन प्लस एम वी टू प्लस टू एम वी सी एम। देखो लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन से तो ये इक्वेशन बन जाएगी इसकी सीधा, ये अलग मेथड हो गया इसमें, सिस्टम का वीसीएम नहीं लिया इसमें, सिस्टम की बात ही मत करना। अब क्या करेंगे, अब एंगुलर मोमेंटम सिस्टम का कंजर्व करेंगे अबाउट मिड पॉइंट ऑफ रॉड, अबाउट सीएम ऑफ रॉड, नॉट ऑफ सिस्टम बट ऑफ रॉड, जो रॉड का सीएम है ना जैसे से ओ, इसके अबाउट हम, अबाउट सीएम ऑफ रॉड ओ, उसके अबाउट करेंगे। इसमें यही आसान रहेगा, पार्टिकल्स को अलग रखो, रॉड को अलग रखो, तो रॉड का एंगुलर मोमेंटम सबसे आसान है उसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट, अदरवाइज तो जनरल फार्मूला यूज करना पड़ेगा। तो अब अगर एंगुलर मोमेंटम देखेंगे तो ऊपर वाले पार्टिकल का एम यू इंटू एल बाय टू, अगर रॉड की लेंथ एल है तो उसका एम यू इंटू एल बाय टू, ये है क्लॉकवाइज। तो अगर मैंने क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले लिया तो दूसरे को मुझे नेगेटिव लेना पड़ेगा क्योंकि वो है एंटी क्लॉकवाइज, तो वो क्या है एम इंटू टू यू इंटू एल बाय टू, तो उसको मुझे नेगेटिव लेना पड़ेगा। फाइनल एंगुलर मोमेंटम में एम वी वन एल बाय टू माइनस एम वी टू एल बाय टू प्लस एम एल स्क्वायर बाय ट्वेल्व ओमेगा, देखो रॉड का कितना सिंपल हो गया, वेयर कैपिटल एम इज इक्वल टू टू एम, रॉड का मास डाल देंगे, खत्म, बन गई क्वेश्चन। पार्टिकल का दूसरे पार्टिकल का रॉड का, ठीक है, ये पहले पार्टिकल का क्या क्या होता है, पार्टिकल का फॉर्मूला बताया था ना कि मिड पॉइंट से अबाउट, इसके अबाउट कर रहे हैं ना इस मिड पॉइंट के अबाउट, तो इस पार्टिकल के ऊपर क्या करेंगे, यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे, तो क्या बनेगा एल बाय टू, और इसकी रोटेटिंग सेंस क्या बनेगी, क्लॉकवाइज। तो ये पहले पार्टिकल का हुआ क्लॉकवाइज, इसको हमने पॉजिटिव ले लिया, तो फिर अब क्या होगा, ये वाला जो टर्म है ये एंटी क्लॉकवाइज बनेगा, तो एंटी क्लॉकवाइज बनेगा, तो ये एक्चुअली ज्यादा बन रहा है टर्म, तो शायद अच्छा रहेगा कि हम एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लें, मेरे ख्याल से एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लेना ज्यादा अच्छा रहेगा। इसको माइनस लो, इसको प्लस लो, तो क्या होगा, इसको माइनस लोगे और इसको प्लस लोगे, एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव और क्लॉकवाइज को नेगेटिव, क्योंकि वो एंटी क्लॉकवाइज बन रहा है ना, देखो ये नेगेटिव साइन ना अवॉइड करना चाहिए, मुझे पहले देख लेना चाहिए था, वैसे उस तरह से भी हो जाएगा जो पहले किया था, लेकिन नेगेटिव आंसर आएगा उस तरह करोगे तो, नेगेटिव आंसर ज्यादा आएंगे, तो नेगेटिव आंसर्स को अवॉइड करने के लिए हमें पहले से ही देख लेना चाहिए कि नीचे वाला पार्टिकल ज्यादा लीनियर मोमेंटम से आ रहा है तो वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क इफेक्ट देगा, एंटी क्लॉकवाइज हिटिंग इफेक्ट ज्यादा है, तो इसलिए ओमेगा को एंटी क्लॉकवाइज लेना चाहिए, वो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो एंटी क्लॉकवाइज लेंगे तो फाइनली उसका भी पॉजिटिव टर्म आएगा और इसका नेगेटिव टर्म आएगा, जो M1 का टर्म है वो फाइनली नेगेटिव आएगा। तो ये क्योंकि क्लॉकवाइज था इसलिए इसको नेगेटिव लिया, ये भी एंटी क्लॉकवाइज था इसलिए पॉजिटिव, ये भी एंटी क्लॉकवाइज इसलिए पॉजिटिव, देख रहे हो ना कैसे देखते हैं क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। ये जो V2 है ये O के अबाउट एंटी क्लॉकवाइज स्विंग कर रहा है इसलिए इसका एंगुलर मोमेंटम एंटी क्लॉकवाइज हो गया, और ये जो V1 है इसका एरो O के अबाउट क्लॉकवाइज स्विंग कर रहा है इसलिए इसका एंगुलर मोमेंटम नेगेटिव ले लिया हमने, हमने एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लिया है, ओमेगा को एंटी क्लॉकवाइज लिया इसलिए वो टर्म पॉजिटिव। तो यहां से हम सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व फॉर, अभी तो और इक्वेशन बनाने पड़ेंगे रेस्टिट्यूशन से, अभी तो देखो चार अननोन हो गए हैं इसमें, दो इक्वेशन रेस्टिट्यूशन से बनाने पड़ेंगे, तो रेस्टिट्यूशन से इक्वेशन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, उसके लिए हमें एक काम करना पड़ेगा अब कि रॉड ये जो ऊपर वाला पार्टिकल था रॉड के, जिस रॉड को स्टिक कर रहा है ना वो, तो ये जो वेलोसिटी है रॉड की ये होगी वी सी एम माइनस एल बाय टू ओमेगा, क्योंकि ये एंटी क्लॉकवाइज था ना, और ये वाली वेलोसिटी होगी वी सी एम प्लस एल बाय टू ओमेगा, और इस पार्टिकल की वेलोसिटी वी वन थी और इस पार्टिकल की वी टू थी, तो ऊपर वाले पार्टिकल पर जो सेपरेशन वेलोसिटी होगी वो ये होगी, और उसकी अप्रोच वेलोसिटी होगी यू,
नीचे वाले पार्टिकल की सेपरेशन वेलोसिटी होगी VCM प्लस L बाय टू ओमेगा माइनस V2, और उसकी अप्रोच वेलोसिटी होगी 2U। तो ऐसे करके हमारे चार इक्वेशन बनेंगे। दो इक्वेशन रेस्टिट्यूशन से बनेंगे। रेस्टिट्यूशन की इक्वेशन बात हुई थी कैसे लगानी है, जो हिटिंग पॉइंट्स होते हैं उनमें लगानी है। तो ये पार्टिकल जो ऊपर वाला है इसकी और इस पॉइंट पार्टिकल का इस पॉइंट का कोलिजन हुआ है, जो कोलिजन पॉइंट्स होते हैं उनकी फाइनल वेलोसिटीज को सबट्रैक्ट करके सेपरेशन वेलोसिटी आती है। तो रॉड के जिस पॉइंट को उसने हिट किया है उस पॉइंट की फाइनल वेलोसिटी देखनी पड़ेगी। तो रॉड के अपर एंड की फाइनल वेलोसिटी और रॉड के लोअर एंड की फाइनल वेलोसिटी एक ये देखनी पड़ेगी। तो सबको समझ में आ रहा होगा कि VCM तो इसको ऐसे मिलेगा दोनों को, और जो एंटी क्लॉकवाइज ओमेगा है उससे ऊपर वाले पॉइंट को एल बाय टू ओमेगा इधर मिलेगा और नीचे वाले पॉइंट को एल बाय टू ओमेगा इधर मिलेगा। तो क्या होगा, ऊपर वाले पॉइंट की नेट वेलोसिटी हो जाएगी VCM माइनस एल बाय टू ओमेगा राइट, और नीचे वाले पॉइंट की हो जाएगी VCM प्लस एल बाय टू ओमेगा राइट। तो ये जो वेलोसिटीज आ जाएंगी अब इनमें से पार्टिकल्स की वेलोसिटी को सेपरेट करके ये सेपरेशन वेलोसिटीज आफ्टर इंपैक्ट आएंगी इक्वल टू ई टाइम्स अप्रोच वेलोसिटीज। अप्रोच वेलोसिटी को तो दिखाने की जरूरत नहीं, बड़ा ऑब्वियस है, ये तो स्टेशनरी था ना, तो स्टेशनरी को जिस वेलोसिटी से आप जाके हिट करोगे वही अप्रोच वेलोसिटी हो जाएगी। स्टेशनरी पॉइंट को जिस वेलोसिटी से हिट करेगा वही अप्रोच वेलोसिटी हो जाएगी। तो अप्रोच वेलोसिटी तो ऊपर वाले की यू थी, नीचे वाले की 2U थी। तो ऐसे करके हमारी चार इक्वेशंस बन गई हैं, और इन चारों इक्वेशंस को सॉल्व करके अब हम ये चार अननोन निकाल सकते हैं। तो ऑब्वियसली ये क्वेश्चन में ज्यादा कैलकुलेशंस होती हैं, ज्यादा इक्वेशंस बनती हैं। तो हमने अब दोनों टाइप के क्वेश्चंस कर लिए हैं कोलिजन में, जहां एक रिजिड बॉडी दूसरी पार्टिकल या दूसरी बॉडी आके दोनों स्टिक कर जाती है, वो वाला पहले किया उसमें क्या करना है, और जब स्टिक नहीं करती हैं तब क्या करना है वो बाद में किया। तो पार्टिकल्स जब रॉड को स्टिक नहीं करते हैं तो ऐसे करना चाहिए, रॉड के मिड पॉइंट के अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करना चाहिए, पार्टिकल्स को रॉड से अलग रखना चाहिए, सबका टर्म्स अलग अलग आएगा, कंबाइंड रिजिड बॉडी जैसी लैंग्वेज यूज ही नहीं करनी चाहिए यहाँ पर। तो आई सिंसियरली होप ये सबको समझ आया होगा, नहीं तो फिर इसको बाद में भी रिव्यू कर सकते हो वीडियो को आप, ठीक है। तो कोलिजन का ये हो गया, एक थोड़ा सा फोर्सेस का कर लेते हैं एक दो क्वेश्चन 5 बजे तक, फिर देखते हैं उसके बाद। तो एक ये क्वेश्चन है, स्मॉल क्लैंप ऑफ मास m इज अटैच्ड एट b टू ए हुप ऑफ मास 3m एंड रेडियस r। ये क्या है, इसका मास है 3m, और क्या बोला है, सिस्टम इज रिलीज विथ थीटा इक्वल टू 90। सिस्टम को रेस्ट से रिलीज किया है थीटा इक्वल टू 90 से, तो बी को यहीं पर ही दिखाना चाहिए ना, ऊपर दिखाने की क्या जरूरत है। तो हम यहां पर ही दिखाएंगे, ये जो मास एम है यहां अटैच्ड है, ठीक है, ये पॉइंट पी है, ये सेंटर है। तो ये मास एम यहां अटैच्ड है, 3m का हुप है, हुप का मतलब रिंग होता है एक तरह से, एम आर स्क्वायर होता है मोमेंटम इनर्शिया उसका cm के अबाउट। अब इस सिस्टम पर एंगुलर एक्सेलेरेशन निकालना है, ये सब चीजें निकालनी है। तो ये डायनेमिक्स का क्वेश्चन है, इसमें क्या करते हैं, इसमें हम पहले फोर्स डायग्राम्स बनाते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। तो फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे पहले हम, तो फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो यहाँ इसका mg बनेगा, ये हुप का mg बनेगा, हुप का मास 3m है, 3mg बनेगा, ठीक है। तो अगर आप cm के अबाउट भी देखोगे, और यहाँ एक नॉर्मल एक्शन भी बनेगा, तो cm के अबाउट देखोगे अगर तो भी क्लॉकवाइज टॉर्क है mg से, और कॉन्टेक्ट पॉइंट के अबाउट देखोगे तो भी एक क्लॉकवाइज टॉर्क है mg का। वो जो mg का क्लॉकवाइज टॉर्क है, क्लॉकवाइज टॉर्क ड्यू टू mg अबाउट स्टेशनरी पॉइंट p और cm विल कॉज स्लिपिंग टूवर्ड्स लेफ्ट एट पॉइंट पी। ये जो क्लॉकवाइज टॉर्क है, क्लॉकवाइज टॉर्क से अगर बॉडी रोटेट करती है तो लोएस्ट पॉइंट लेफ्ट जाने की कोशिश करता है। क्लॉकवाइज रोटेशन इमेजिन करो, क्लॉकवाइज रोटेशन इमेजिन करोगे तो लोएस्ट पॉइंट तुम्हें लेफ्ट जाता हुआ दिखेगा। जैसे ही क्लॉकवाइज रोटेशन इमेजिन करोगे लोएस्ट पॉइंट लेफ्ट जाता हुआ दिखेगा, तो इसका मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन एक्ट करेगा राइट की तरफ। ये हमें थोड़ा सा देख लेना होता है। तो स्टैटिक फ्रिक्शन का फोर्स बनाएंगे जो बनेगा कैसे, राइट की तरफ बनेगा ऐसे। सो दिस इज नाउ द कंप्लीट फ्री बॉडी डायग्राम, कंप्लीट फोर्स डायग्राम। स्टैटिक फ्रिक्शन भी बना दिया, एमजी बना दिया, दोनों का नॉर्मल एक्शन बना दिया, और कोई फोर्स हो नहीं सकती है, सब यही है बस। तो अब हमारे पास इक्वेशंस क्या हैं, तो सबसे पहले हम फोर्स डायग्राम बनाते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। तो क्या करते हैं, पहले ड्रॉ
फ्री बॉडी डायग्राम, पहला काम ये करते हैं। फिर क्या करते हैं हम, फिर हम करते हैं कि ड्रॉ एक्सेलरेशन डायग्राम्स, इसका एक्सेलरेशन कैसे होगा वो विजुलाइज करते हैं। तो ऑब्वियसली जब ये क्लॉकवाइज रोल करेगा, जैसे इमेजिन हो गया था हमें क्लॉकवाइज रोलिंग विदाउट स्लिपिंग करेगा तो राइट की तरफ ही जाएगा, तो क्लॉकवाइज रोलिंग विदाउट स्लिपिंग करता हुआ अगर ये राइट जाएगा तो एसीएम हो गया इसका राइट की तरफ और एल्फा हो गया इसका क्लॉकवाइज। ये दूसरा स्टेप था कि एसीएम और एल्फा को इमेजिन करके बनाओ। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप रैंडमली एज्यूम कर लो, आपके आंसर नेगेटिव आ जाएंगे अगर रॉन्ग होगा तो, बट 90% ऑफ द टाइम एक्सेलरेशन इमेजिन हो जाते हैं। जैसे कैसे इमेजिन किया हमने, फिर से देखो, हमने सी के अबाउट, सेंटर मास के अबाउट या कॉन्टेक्ट पॉइंट के अबाउट टॉर्क देखा, तो वो टॉर्क आया क्लॉकवाइज, तो अल्फा तो क्लॉकवाइज हो गया उसी टाइम, अगर टॉर्क क्लॉकवाइज है तो अल्फा क्लॉकवाइज होगा। अब क्लॉकवाइज घूमता हुआ राइट जाएगा तभी तो रोलिंग विदाउट स्लिपिंग होगी, कॉन्टेक्ट पॉइंट पर स्लिपिंग नहीं होनी चाहिए, कॉन्टेक्ट पॉइंट पर स्लिपिंग नहीं होनी चाहिए, इसका मतलब क्लॉकवाइज मोशन से जो आर ओमेगा मिलेगा वो लेफ्ट मिलेगा, तो वीसीएम राइट की तरफ होना चाहिए तभी तो स्लिपिंग खत्म होगी, इसका मतलब राइट की तरफ जाएगा, राइट जाएगा तो इसका मतलब एसीएम राइट की तरफ होगा, तभी तो सेंटर मास की वेलोसिटी ग्रो करेगी राइट की तरफ, ठीक है। तो और उसके बाद फिर क्या करते हैं हम, फिर उसके बाद हम अप्लाई करते हैं न्यूटन्स लॉज। तो क्या है न्यूटन्स लॉज जो हम अप्लाई करेंगे, तो न्यूटन्स लॉज हैं कि एक्सटर्नल फोर्स इक्वल टू एम इंटू एसीएम, ये लीनियर फॉर्म है, टॉर्क इक्वल टू आईसीएम इंटू अल्फा, इसको अब हम सेंटर मास के अबाउट भी कर सकते हैं या फिर इसको हम स्टेशनरी सेंटर के अबाउट भी कर सकते हैं। तो इस रिंग के जो लोएस्ट पॉइंट है वो स्टेशनरी है, उसके अबाउट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सेंटर मास के अबाउट करें तो भी ठीक है, स्टेशनरी पॉइंट के अबाउट करें तो भी ठीक है, सेंटर मास के अबाउट करें तो बहुत जनरल है, उसमें कभी एरर नहीं आता है, कोई भी गलत नहीं होता है वो। तो अब मैं इक्वेशंस बना रहा हूं, तो मैं एक इक्वेशन बना रहा हूं, अब जैसे यहां पर रोलिंग करता हुआ राइट जाएगा, एक एक चीज और इसमें है, घूमता हुआ जब राइट की तरफ जाएगा तो अगर हम इसको एक सिंगल बॉडी मान रहे हैं, देखो ये थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा क्योंकि ये अभी बात कंप्लीट नहीं हुई है, ये वाली चीज है ना, इसको हमें थोड़ा सा अभी जज करना पड़ेगा। कैसे, क्या हम इस सेंटर ऑफ मास जो वर्ड यूज कर रहे हैं वो रिंग के सीएम के लिए कर रहे हैं या सिस्टम के सीएम के लिए कर रहे हैं? तो अगर हम सिस्टम के सीएम के लिए कर रहे हैं तो फिर हमें इसको हटाना, ये गलत है फिर, क्योंकि सिस्टम का सीएम नीचे भी आ रहा है। देखो ध्यान से, सिस्टम का जो सीएम होगा, जैसे 3:1 का मास का रेशियो है तो 1:3 में डिवाइड करेगा, सिस्टम का जो सीएम होगा 1:3 में डिवाइड करेगा, तो 1:3 में डिवाइड करने का मतलब है कि वो यहां से आर बाय 4 के डिस्टेंस पर होगा, ठीक है। ऐसा करते हैं, इसको ओ ले लेते हैं और इसको सी ले लेते हैं, तो ये जो डिस्टेंस है ना ओ से सिस्टम का, वो होगा आर बाय 4, 1:3 के रेशियो में डिवाइड करेगा ना, मासेस का रेशियो 3:1 है, तो ये आर बाय 4 होगा, उधर से वो 3 आर बाय 4 होगा। ये जो सेंटर मास होगा, अब ये जो सोचो जब ये रिवॉल्व करेगा ऐसे, तो थोड़ी देर बाद क्या डायग्राम बनेगा, थोड़ी देर बाद तो एम इधर आ जाएगा, जब एम इधर आ जाएगा तो सेंटर मास नीचे ही आ जाएगा ना, यहाँ सेंटर मास तो एम को सेंटर से जो लाइन ज्वाइन करती है उस पर होगा, तो थोड़ी देर बाद क्या होने वाला है, थोड़ी देर बाद पार्टिकल इधर आने वाला है और सेंटर ऑफ मास सिस्टम का यहाँ आने वाला है नीचे। तो ध्यान से देखो, सेंटर ऑफ मास राइट भी जा रहा है और नीचे भी आ रहा है, इसका मतलब सेंटर ऑफ मास का जो एक्सेलरेशन है वो हॉरिजॉन्टल नहीं है यहाँ पर। सेंटर ऑफ मास अगर हम सिस्टम के सीएम की बात करें तो वो खाली हुप का सीएम का बनाया था मैंने, हम तो सिस्टम पर बॉडीज इक्वेशंस लगाएंगे, तो यहाँ पर सेंटर ऑफ मास जो सिस्टम का है उसके पास दो एक्सेलरेशन होंगे, उसके पास एक एक्सेलरेशन इधर होगा, लेट अस कॉल इट कैपिटल ए एक्स, और एक एक्सेलरेशन उसके पास नीचे की तरफ होगा, वी कैन कॉल इट ए वाई। तो ये डायग्राम हमारा कंप्लीट हुआ जाके। तो अब हम अगर इक्वेशन बनाते हैं तो हॉरिजॉन्टल फोर्स इक्वल टू हॉरिजॉन्टल मास इनटू हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन, ठीक है, एंड वर्टिकली डाउनवर्ड फोर्सेस इक्वल टू मास इनटू, सॉरी टोटल मास तो 4m है ना, 4m इनटू ax इनटू ay, ay को हमने लिया डाउनवर्ड, ax को हमने लिया राइट की तरफ, तो ये ऑन, वी आर अप्लाइंग ऑन सिस्टम, सिस्टम के ऊपर हम अप्लाई कर रहे हैं क्या, F इक्वल टू एम ए, ये सिस्टम पर अप्लाई कर रहे हैं हम, F एक्सटर्नल इक्वल टू एम ए, जो हुप और पार्टिकल एक दूसरे पर लगाएंगे वो इंटरनल फोर्स हो जाएगी, ठीक है। अब अगर टॉर्क लेते हैं सीएम के अबाउट तो वो क्या बनता है, सीएम के अबाउट अगर हम टॉर्क लेते हैं तो एम जी आर, ये एक टॉर्क बनता है, ठीक है,
और एक फ्रिक्शनल फोर्स का टॉर्क बनता है, तो फ्रिक्शनल फोर्स का टॉर्क बनता है एफ इंटू आर। तो ये सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पर हमें 4m मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी सिस्टम का लेना पड़ेगा। तो सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया cm के अबाउट, सिस्टम के cm के अबाउट, तो वो देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये जो ICM होगा इसमें रिंग का अपने सेंटर के अबाउट होगा 3mr2। तो 3mr2 में पैरेलल एक्सिस थ्योरम थोड़ी सी लगानी पड़ेगी, ये करना पड़ेगा प्लस। ये तो हुप का हुआ, अब वो जो पार्टिकल है मास m का उसका क्या होगा, उसके लिए क्या करोगे, उसके लिए उसका मास है m और उसका डिस्टेंस है 3r/4, ऐसे होगा। सो दिस विल बी द मूवमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ सिस्टम। तो ये तीन इक्वेशन हमारी बनेंगी अभी न्यूटन्स लॉस से। और हमारे एक्सेलरेशन के तीन अननोन है, ax, ay और अल्फा, और एक हमारा फ्रिक्शनल फोर्स का अननोन है, एक हमारा नॉर्मल रिएक्शन का अननोन है। सो ओवरऑल वी हैव 5 अननोन्स एंड राइट नाउ वी हैव 3 इक्वेशंस। तो ये हमें अब इक्वेशन बना के और रिलेशंस निकालने पड़ेंगे, वो रिलेशंस देखते हैं कैसे निकलेंगे। ये टिपिकल अप्रोच होती है, ये जब इक्वेशंस बन जाती हैं तो इसके बाद हमें फोर्थ स्टेप में क्या करना होता है, उसके बाद हमें रिलेट करना होता है ACM को और अल्फा को, सबको रिलेट करना पड़ता है, एक्सेलेरेशंस को आपस में रिलेट करना पड़ता है। ये फोर स्टेप अप्रोच होती है, ठीक है। तो वो करने के लिए अब ठीक से फिर से लेते हैं डायग्राम को। तो वो अगर देखोगे तो सेंटर ऑफ मास जो यहाँ पर है और ये है हमारा कॉन्टेक्ट पॉइंट P, तो इसमें एक कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं कि इस कॉन्टेक्ट पॉइंट से जो वेक्टर जाएगा ऐसे, उसको अगर हम अल्फा से मल्टीप्लाई कर दें, इसको एक्स ले लेते हैं, तो इसका एक्सेलेरेशन एक्स अल्फा होगा सेंटर ऑफ मास का। सेंटर ऑफ मास का एक्सेलेरेशन ये होगा एक्स अल्फा। इस एंगल को थोड़ी देर के लिए अगर थीटा ले लें सपोज, तो ये आर है, ठीक है, ओ पी इक्वल टू आर है और ओ सी इक्वल टू आर बाय 4 है। तो यहां से आप देख सकते हो कि सेंटर ऑफ मास का जो x कंपोनेंट है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा x अल्फा इंटू रेडियस, इसका हॉरिजॉन्टल से एंगल थीटा होगा। ये जो एरो जा रहा है PC, PC का वर्टिकल से थीटा है, तो PC के परपेंडिकुलर जो चीज जाएगी, ये परपेंडिकुलर जा रहा है ना उसके, उसका हॉरिजॉन्टल से थीटा होगा, तो x अल्फा cos थीटा, और जो AY होगा वो x अल्फा साइन थीटा होगा। और एक्स साइन थीटा और एक्स कॉस थीटा वो क्या हो जाएंगे, वो यहां से हो जाएंगे, देखो एक्स कॉस थीटा तो आर के इक्वल है, तो ये हो जाएगा आर अल्फा, और एक्स साइन थीटा जो है वो आर बाय 4 के इक्वल है, ये हो जाएगा आर बाय 4 अल्फा। तो अब हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हमारे पास दो ही क्वेश्चन और आ गई हैं, सेंटर ऑफ मास के एक्सेलेरेशन का एक्स कंपोनेंट आर अल्फा और वाई कंपोनेंट आर बाय 4 अल्फा, ऐसे आ गया है। ये हमारा हो गया इक्वेशन नंबर 4 और ये हो गया इक्वेशन नंबर 5। अगर मैं नंबर डाल देता हूँ तो ये इक्वेशन नंबर 1 है, ये इक्वेशन नंबर 2 है, ये 1 नंबर है, ये 2 नंबर है, ये 3 नंबर है, और ये 4 और 5, तो ये 5 इक्वेशंस हो गई है। और हमारे 5 अननोन है, कौन से 5 अननोन है, 2 फोर्स के अननोन है, फ्रिक्शन और नॉर्मल रिएक्शन, 3 एक्सेलेरेशन के अननोन है, कैपिटल ए एक्स, कैपिटल ए वाई और अल्फा। तो ये 5 इक्वेशन और 5 अननोन को सॉल्व करना इतना डिफिकल्ट नहीं होगा, अगर आप ए एक्स और ए वाई की वैल्यू डाल दोगे तो स्ट्रेट अवे यहाँ से आंसर आने शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले अल्फा निकल आएगा, अगर आप इसी इक्वेशन को आर से और इसको भी आर से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दो, देखो कैलकुलेशन कैसे होंगे, इसी इक्वेशन को आर से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करना, तो फ्रिक्शन एलिमिनेट हो जाएगा, फ्रिक्शन एलिमिनेट हो जाएगा और ए एक्स की वैल्यू डाल देना, ए एक्स की वैल्यू अभी आई थी ना आर अल्फा, तो ए एक्स को आर अल्फा डाल देना, तो इमीडिएटली इसका आंसर आ जाएगा, ए एक्स को आर अल्फा डाल देंगे। देखो पहला इक्वेशन था ना एफ इक्वल टू 4m इंटू ए एक्स था, तो उसको आर अल्फा डाल दिया, ठीक है। और नीचे एक इक्वेशन था एम जी आर
minus fr equal to 4m into equal to ICM alpha. ICM निकालना पड़ेगा यहाँ से सिंप्लीफाई करके, ठीक है? तो कैलकुलेशन इस तरह से हो जाएगी, ICM alpha होगा ना ये. तो इसी क्वेश्चन को हम R से मल्टीप्लाई करके जब ऐड करेंगे तो उससे देखो अल्फा की वैल्यू स्ट्रेट वे आ जाएगी, 4mr² प्लस ICM. तो ये अल्फा की वैल्यू सीधा आती है. तो एक बार अल्फा की वैल्यू आ गई तो फिर AX और AY भी आ जाएंगे. तो जो भी पूछा है वो निकाल के इसमें ये चारों चॉइस करेक्ट बनेंगी. सॉल्व करके देखना इसको. तो इसमें एक्सेलरेशन ऑफ बी पूछा है, देखना हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल एक्सेलरेशन ऑफ बी पूछा है. तो बी का एक्सेलरेशन भी आ जाएगा जब ACM आ जाएगा, अल्फा आ जाएगा तो बी का एक्सेलरेशन भी निकाल लेंगे उसके बाद. तो ये पॉइंट बी है ना, इसका एक्सेलरेशन भी उसके बाद निकल आएगा. ये भी तरीका है बी का एक्सेलरेशन निकालने का कि यहाँ से एरो डालो उसके पास, तो आर रूट टू होगा. तो ये बी का एक्सेलरेशन ऐसे होगा आर रूट टू अल्फा एट एन एंगल ऑफ 45 डिग्री. तो आर रूट टू अल्फा का कॉस कंपोनेंट करोगे तो आर अल्फा हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन आएगा, वाई कंपोनेंट करोगे तो आर अल्फा वर्टिकल एक्सेलरेशन आएगा. तो बी के दोनों एक्सेलरेशन आर अल्फा हॉरिजॉन्टल और आर अल्फा वर्टिकल ऐसे आते हुए दिखाई दे रहे हैं. बी आर रूट टू के डिस्टेंस पर है ना यहाँ से, तो बी का रिजल्टेंट एक्सेलरेशन आर रूट टू अल्फा होगा लाइक दिस. तो आर रूट टू अल्फा का कॉस 45 कंपोनेंट, आर रूट टू अल्फा का साइन 45 कंपोनेंट देखोगे तो उसके दोनों एक्सेलरेशन आ जाएंगे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, ठीक है? एक वर्टिकल सर्कल का क्वेश्चन भी कर लेते हैं, एनर्जी कंजर्वेशन का वर्टिकल सर्कल का. इसमें एक सॉलिड स्फीयर है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ ए सॉलिड स्फीयर, सॉलिड स्फीयर की जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो ये होगी ना, हाफ एम वी सी एम स्क्वायर प्लस हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर. और अगर वो रोलिंग विदाउट स्लिपिंग हो, एक जनरल फॉर्मूला बना के रख लेते हैं उसको इस क्वेश्चन में यूज करेंगे. अगर वो रोलिंग विदाउट स्लिपिंग हो तो वी सी एम इक्वल टू आर ओमेगा होता है. Rolling without slipping on stationary surface. नीचे एक stationary surface पर अगर rolling without slipping होगी, क्योंकि यहाँ पर भी वही हो रहा है, देखो यहाँ लिखा हुआ है rolling without slipping है ना, rolls without slipping. Large fixed hemispherical body. मतलब hemisphere की surface fixed है, तो fixed surface से contact में जब भी rolling without slipping होगी तो ये equation आपके पास होती है. और अगर ये equation होती है तो kinetic energy of a solid sphere के लिए आप यहाँ पर ये हाफ एम वी सी एम स्क्वायर, जब आप आई सी एम की वैल्यू डालोगे 2/5 mr², जब आप आई सी एम की वैल्यू डालोगे तो क्या होगा, तो देखो क्या होगा, ये तो ये हो जाएगा हाफ एम वी सी एम स्क्वायर प्लस 1/5 m. ये जो आर ओमेगा का स्क्वायर है, इस आर ओमेगा के स्क्वायर को भी वीसीएम स्क्वायर डाल सकते हैं, फिर हम इसको यूज करने से इसको यूज करेंगे तो उसको भी वीसीएम स्क्वायर डाल सकते हैं. तो फाइनली क्या आ जाता है, ये 7/10 mvcm² आ जाता है. ये है सॉलिड स्फीयर के लिए. अगर वीसीएम इक्वल टू आर ओमेगा ट्रू है तो, दैट इज अगर रोलिंग विदाउट स्लिपिंग है तो, ये काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हमें लेना है. सॉलिड स्फीयर है क्योंकि, और ये रोलिंग विदाउट स्लिपिंग कर रहा है स्टेशनरी सरफेस के ऊपर, ठीक है? अब देखते हैं क्या है इस क्वेश्चन में. इफ द स्फीयर स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट एट द टॉप, फाइंड द नॉर्मल रिएक्शन बिटवीन स्फीयर एंड द हेमिस्फीयर व्हेन इट इज एट द बॉटम. बॉटम पर नॉर्मल रिएक्शन निकालना है. यहां से स्टार्ट होके आता है रेस्ट से, तो बॉटम पर आएगा तो बॉटम पर क्या नॉर्मल रिएक्शन होगा ये निकालना है. तो एक तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगेगा, जब भी वर्टिकल सर्कल का क्वेश्चन होता है तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगता ही लगता है. देखो तो सेंटर ऑफ मास का हाइट लॉस कितना हुआ, सेंटर ऑफ मास का हाइट लॉस हुआ आर माइनस आर. इसका जो सेंटर ऑफ मास है स्फीयर का, वो पहले यहाँ हेमिस्फेरिकल ट्रैक के सेंटर पर था, अब हेमिस्फेरिकल ट्रैक के सेंटर से वो कितना नीचे है,
वो देखोगे अगर तो एरो वो बनेगी, वो लेंथ बनेगी आर माइनस आर, ये बनता है आर माइनस आर, स्मॉल आर इसका रेडियस है और कैपिटल आर हमने इसका रेडियस लिया है। तो इसलिए लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी, लॉस इन ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी विल बी कन्वर्टेड टू गेन इन काइनेटिक एनर्जी। तो ये एम जी इंटू आर माइनस आर, और काइनेटिक एनर्जी का गेन क्या होगा, तो वो जो फार्मूला हमने निकाला था अभी उससे करेंगे, ये काइनेटिक एनर्जी का गेन। तो वन इक्वेशन वी हैव ऑलरेडी ऑब्टेन, वी ऑलरेडी नो द वैल्यू ऑफ वी सी एम एट द बॉटम। अब नॉर्मल रिएक्शन की बात कर रहे हैं तो ये तो फोर्स है, तो फोर्स तो फिर न्यूटन्स लॉ से ही निकलती है, तो न्यूटन्स लॉज अप्लाई करेंगे तो हमें देखना पड़ेगा कि एक्सेलरेशन डायग्राम क्या बनेगा। तो इसका जो सेंटर ऑफ मास है, सेंटर ऑफ मास इज फॉलोइंग ए सर्कुलर ऑर्बिट, सर्कुलर ऑर्बिट ऑफ रेडियस आर माइनस आर। तो इसलिए सेंटर ऑफ मास का जो रेडियल एक्सेलरेशन होगा वो वी सी एम स्क्वायर अपॉन आर माइनस आर होगा, ये रेडियल एक्सेलरेशन होगा सेंटर ऑफ मास का। तो सेंटर ऑफ मास का रेडियल एक्सेलरेशन ऐसे बनेगा। तो अगर हमें रेडियल डायरेक्शन में इक्वेशन लगानी है तो एन माइनस एम जी इक्वल टू एम इंटू ए सी एम रेडियल, ये इक्वेशन बनेगी। तो एन माइनस एम जी इज द फोर्स टूवर्ड सेंटर, सेंट्रीपिटल फोर्स, और रेडियल एक्सेलरेशन क्या होता है, वो वी सी एम स्क्वायर अपॉन रेडियस ऑफ ऑर्बिट होता है। सेंटर ऑफ मास की ऑर्बिट का रेडियस क्या है, आर माइनस आर, तो ये इक्वेशन बनेगी। तो यहाँ से एन की वैल्यू आ जाएगी एम जी प्लस वी सी एम स्क्वायर को वहां से डालेंगे तो 10 बाय 7 जी इंटू आर माइनस आर है, तो ये यहाँ पर बनेगा 10 बाय 7 एम जी, तो ये 17 बाय 7 एम जी इज द फाइनल आंसर। ये बन, ये दो इक्वेशन से सॉल्व होता है वर्टिकल सर्कल में, हमेशा ये होता है दो इक्वेशन बनते हैं। कौन से दो इक्वेशन बनते हैं वर्टिकल सर्कल में, एक बनता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का और एक बनता है सेंट्रीपिटल फोर्स इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाय आर का, वही दो इक्वेशन। पार्टिकल पर जब वर्टिकल सर्कल के मोशन में लगाते हो तो वही दो इक्वेशन लगते हैं, पार्टिकल में फार्मूला अलग होता है, काइनेटिक एनर्जी का हाफ वी स्क्वायर लगाते हो, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का वी स्क्वायर बाय आर लेते हो, यहाँ सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का क्या लेना है, वी सी एम स्क्वायर अपॉन आर माइनस आर लेना है, क्योंकि जो एफ इक्वल टू एम ए सी एम है वो इक्वेशन सी एम पर लगती है, किसी और पार्टिकल का नहीं देखते हैं उसमें, हम सिर्फ सी एम का मोशन देखते हैं। एफ इक्वल टू एम ए सी एम इक्वेशन जब लगाते हैं तो उसमें सिर्फ सी एम का मोशन देखते हैं, जब लीनियर मोमेंटम ऑफ ए बॉडी इक्वल टू मास इंटू वी सी एम करते हैं तो सिर्फ सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी देखते हैं। सेंटर ऑफ मास की इंपॉर्टेंस यही है कि अगर आप किसी रिजिड बॉडी के लीनियर मोमेंटम की बात करोगे तो सिर्फ वी सी एम देखना पड़ेगा, अगर आप किसी रिजिड बॉडी में फोर्स इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन लगाओगे तो सिर्फ एसीएम देखना पड़ेगा, किसी और एक्सेलरेशन से मतलब ही नहीं होगा। तो सेंटर ऑफ मास को देखना है सिर्फ, तो सेंटर ऑफ मास को एक पॉइंट की तरह सोचो जो सर्कल में जा रहा है, उसका रेडियस है आर माइनस आर, सेंटर ऑफ मास की ऑर्बिट का जो रेडियस है ये आर माइनस आर है। तो सर्कुलर मोशन का फार्मूला होता है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का स्पीड का स्क्वायर अपॉन रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ, तो वी सी एम स्क्वायर अपॉन आर माइनस आर इसलिए किया हमने, तो वी सी एम स्क्वायर की वैल्यू वहां से ऊपर से डालेंगे अगर, तो 17 बाय 7 एम जी, तो ये वाला आंसर इसका होता है ए चॉइस। तो ये इट्स वाज फेयरली इजी क्वेश्चन, लेकिन बीच में एक इजी क्वेश्चन भी लेना चाहिए इसलिए मैंने लिया इसको, ठीक है। तो एक ये क्वेश्चन करना था, लेकिन रिजिड बॉडी का काफी हो गया है, एक ये वाला कर लेते हैं, रिजिड बॉडी का तो काफी हो गया ना, ये कर लेते हैं सेंटर ऑफ मास का, टाइम थोड़ा कम है, एक घंटा है, बाद में वापस आ जाएंगे रिजिड बॉडी पर अगर टाइम हुआ तो। मुझे दो क्वेश्चन कराने हैं, एक कोलिजन का वे रिजिड बॉडीज आर नॉट इन्वॉल्व, पार्टिकल्स आर इन्वॉल्व, और एक ये। तो टू ब्लॉक्स M1 एंड M2 आर कनेक्टेड बाय आइडियल स्प्रिंग ऑफ कॉन्स्टेंट K एंड नेचुरल लेंथ L0, ये दोनों इनिशियली इसकी लेंथ L0 है, दोनों रेस्ट कर रहे हैं, रेस्ट कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि इसकी लेंथ जो है वो L0 है इनिशियली, ये सेपरेशन है इनिशियली दोनों में L0 है। एक कांस्टेंट फोर्स लगा रखी है हमने, वो फोर्स उसको खींचती जाएगी आगे M2 को, जब M2 को पुल करेगी देन द स्प्रिंग विल बी ट्राइंग टू इलोंगेट एज M2 गोज फॉरवर्ड, स्प्रिंग लेंथ इंक्रीजेस, सो स्प्रिंग डेवलप्स टेंशन, दैट स्प्रिंग टेंशन विल नाउ एक्सेलरेट M1 ऑल्सो, डायरेक्टली वी वर नॉट अप्लाइंग फोर्स ऑन M1 बट M1 विल ऑल्सो एक्सेलरेट बिकॉज द स्प्रिंग विल गेट इलोंगेटेड एंड इट विल अप्लाई फोर्स ऑन M1 ऑल्सो। So finally both the blocks are brought into motion.
and spring is getting elongated, both the blocks are gaining velocities, the external force is doing work, and that work done is going into kinetic energy and potential energy of spring. All these things are happening. Linear momentum of system is changing because there is external force. We cannot apply momentum conservation because there is external force. So we have to find maximum and minimum distances between the blocks during subsequent motion. So blocks ka motion complicated hai, kyunki blocks ke upar ek variable internal force hai. Motion of blocks is not simple as there are variable internal forces. Kx, jo spring ka force hai, on blocks. But center of mass of system has a simple motion, has a simpler motion. सेंटर ऑफ मास जो सिस्टम का होगा उसका मोशन थोड़ा सिंपल होगा. वो मोशन क्या होगा? वो मोशन कांस्टेंट एक्सेलरेशन का होगा. ये एक्सेलरेशन कांस्टेंट है. तो जब सेंटर ऑफ मास का मोशन सिंपल होता है और इंडिविजुअल बॉडीज का डिफिकल्ट होता है, तो हमें एक ट्राई करना चाहिए कि सेंटर ऑफ मास के रेफरेंस फ्रेम में चले जाएंगे. ठीक है, तो लेट अस ट्राई टू एनालाइज. अगर मुश्किल होगा तो बाहर आ जाएंगे वापस ग्राउंड पर. फ्रॉम सेंटर ऑफ मास रेफरेंस फ्रेम, सीएम फ्रेम भी कहते हैं शॉर्ट में उसको. सेंटर ऑफ मास के रेफरेंस फ्रेम में अगर इस क्वेश्चन को एनालाइज करें तो कैसा होगा? तो सेंटर ऑफ मास के रेफरेंस फ्रेम में सूडो फोर्सेज लगेंगी. सूडो फोर्सेज विल एक्ट ऑन एम वन एंड एम टू. M1 के ऊपर पीछे की तरफ सूडो फोर्स एक्ट करेगी. क्या होगी वो? M1 into MACM. M2 के ऊपर राइट की तरफ एक F था, पीछे की तरफ एक और सूडो फोर्स आ जाएगी. KX भी पीछे की तरफ होगा. ये फ्री बॉडी डायग्राम बनेंगे. तो थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें अगर, तो एफ को और सूडो फोर्स को कंबाइन करने से ये आसानी हो जाती है. ये फोर्स डायग्राम बन जाता है सीएम फ्रेम में. देखो तो सीएम फ्रेम में क्या होगा कि दोनों तरफ से बाहर की तरफ दो फोर्सेस खींच रही हैं. वो फोर्सेस खींचेंगी, स्प्रिंग इलोंगेट होगा. शुरू में ये फोर्सेस जो होंगी वो ज्यादा होंगी के एक्स से, इसलिए एक्सेलरेशन होगा. धीरे धीरे के एक्स बढ़ता जाएगा. इनिशियली के एक्स इज लेस देन एम वन एफ अपॉन एम वन प्लस एम टू. सो ब्लॉक्स एक्सेलरेट एंड गेन स्पीड. ठीक है, लेटर के एक्स विल बिकम मोर देन, क्योंकि वो तो कॉन्स्टेंट है एम वन एफ अपॉन एम वन प्लस एम टू टू. एंड देन ब्लॉक्स रिटार्ड एंड कम टू रेस्ट. ये समझ में आ रहा है? बिल्कुल क्लियर है भाई. इनिशियली क्या होगा? इनिशियली ये ज्यादा होगा और ये लेस होगा, तो इसकी स्पीड बढ़ेगी. स्पीड इंक्रीजेस. थोड़ी देर बाद क्या होगा? ये ज्यादा हो जाएगा, ये लेस हो जाएगा. नेट फोर्स लेफ्ट की तरफ हो जाएगी,
तो स्पीड क्या होगी, स्पीड डिक्रीज होगी। फिर देखो तो थोड़ी देर बाद स्पीड डिक्रीज होगी तो ये रुकेगा, तो पहले एक्सेलरेट करेगा। किस मूवमेंट पर मैक्सिमम स्पीड गेन करेगा, मैक्सिमम स्पीड तब होगी जब के एक्स इक्वल टू एम एफ अपॉन एम वन प्लस एम टू होगा। जब के एक्स इक्वल टू एम वन एफ अपॉन एम वन प्लस एम टू होगा तो उस टाइम दोनों ब्लॉक की मैक्सिमम स्पीड जो होगी, उसके बाद उनका रिटार्डेशन शुरू होगा। लेकिन वो दूर होते जा रहे हैं, दूर होते जा रहे हैं, तो सेपरेशन मैक्सिमम कब होगा, जब दोबारा रुकेंगे तब मैक्सिमम सेपरेशन होगा। तो इसका मतलब ये होगा कि सीएम फ्रेम में, सीएम के रेफरेंस फ्रेम में इनका मोशन, अब क्लियर हो गया क्या होगा, सीएम के रेफरेंस फ्रेम में ब्लॉक्स का मोशन क्या होगा, सीएम के रेफरेंस फ्रेम में ये डिस्प्लेस होके यहां रुकेगा, सपोज ये x1 कवर करके रुकता है और ये x2 कवर करके रुकता है, पहले भी रेस्ट पर थे और अब फिर रेस्ट पर आ जाएंगे, तो स्प्रिंग ऐसे इलोंगेटेड होगा उस टाइम। तो दो रेस्ट की पोजीशंस आ गई हैं, इन दो रेस्ट की पोजीशंस में ये बार बार वापस आएंगे, दूर जाएंगे, वापस आएंगे, दूर जाएंगे, वापस आएंगे। ये सिंपल हार्मोनिक मोशन बनाएंगे सीएम के रेफरेंस फ्रेम में दो एक्सट्रीम्स के बीच में। तो एम वन एम टू एग्जीक्यूट एस एच एम इन सीएम फ्रेम बिटवीन रेस्ट एक्सट्रीम्स एज शोन। तो मोशन इजीली विजुलाइज हो गया सीएम फ्रेम में, सीएम फ्रेम में जो इनका मोशन था वो इजीली विजुलाइज हो गया। कैसे विजुलाइज हुआ, फिर से देखो, यहां से शुरू हुआ, जब ये इधर आया तो नेट फोर्स जो थी वो राइट की तरफ थी, तो एक्सेलरेशन हो रहा था, ठीक है। तो एक पॉइंट पर अगर नेट फोर्स क्या हो गई, जीरो हो गई, दोनों फोर्स बैलेंस हो गई। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद नेट फोर्स पीछे की तरफ हो गई, तो फिर क्या हुआ, फिर रिटार्डेशन शुरू हो गया और फिर दोबारा रेस्ट पर आ गया। स्प्रिंग की फोर्स धीरे धीरे बढ़ के एफ एम वन अपॉन एम वन प्लस एम टू को इक्वल होती है, फिर उससे ज्यादा हो जाती है तो रिटार्डेशन होता है। तो ये इसका अपना ऑसिलेशन ऐसे होगा, इसका अपना ऑसिलेशन ऐसे होगा, ये ऑसिलेशन ऑसिलेटरी मोशन दोनों का होगा। तो यहां से क्लियर दिखाई दे रहा है अब कि जो मिनिमम सेपरेशन है वो तो एल नॉट ही था दोनों में जब इनिशियल स्टार्ट हुए थे, और मैक्सिमम सेपरेशन क्या होगा, वो एल नॉट प्लस एक्स वन प्लस एक्स टू होगा। मिनिमम सेपरेशन जो है वो एल नॉट ही होगा एट बिगिनिंग, क्योंकि उससे ज्यादा क्लोज तो ये आ ही नहीं रहे, और मैक्सिमम सेपरेशन जो होगा वो एल नॉट प्लस एक्स वन प्लस एक्स टू होगा एट आउटर एक्सट्रीम्स, जो इनके ऑसिलेशन के आउटर एक्सट्रीम्स हैं वहां उनका मैक्सिमम सेपरेशन होगा। दोनों ब्लॉक्स एस एच एम में होंगे, एस एच एम में होता है ना, एक एक्सट्रीम दूसरा एक्सट्रीम और दोनों एक्सट्रीम रेस्ट की पोजिशन होते हैं, दो रेस्ट की पोजिशन के बीच में पार्टिकल भागता रहता है, ये एस एच एम होता है। तो यहाँ दो रेस्ट की पोजिशन हमें आइडेंटिफाई हो गई, एक तो इनिशियली रेस्ट की पोजिशन थी, वो इनिशियल पोजिशन तो ग्राउंड पर भी रेस्ट की थी और सीएम फ्रेम में भी रेस्ट की थी। सीएम फ्रेम में दूसरी रेस्ट की पोजिशन आई है जब वो एक दूसरे से बहुत दूर चले जाते हैं और स्प्रिंग इलोंगेट होके उनको रिटार्ड करके दोबारा रोक देता है। तो अब अगर हमें x1 प्लस x2 निकालना है तो हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई कर सकते हैं स्प्रिंग सीएम फ्रेम में, उससे एकदम से आंसर आ जाएगा। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी इन सीएम फ्रेम अगर हम अप्लाई करेंगे, तो वर्क डन बाय फोर्सेस इक्वल टू गेन इन इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग। काइनेटिक एनर्जी तो इनिशियली भी जीरो थी, फाइनली भी जीरो हो जाएगी। तो क्या इक्वेशन बनेगा, ये जो फोर्स था ना एम वन एफ अपॉन एम वन प्लस एम टू, ये फोर्स एम वन पर वर्क करेगा और यही फोर्स एम टू पर भी वर्क करेगा, और गेन इन इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, स्प्रिंग का इलोंगेशन कितना हो जाएगा, स्प्रिंग का इलोंगेशन एक्स वन प्लस एक्स टू हो जाएगा। स्प्रिंग दोनों तरफ से इलोंगेट हुआ है, इधर से एक्स वन से इलोंगेट हो गया, इधर से एक्स टू से इलोंगेट हो गया, और जो फोर्स लग रहा था वो दोनों पर, ये वाला फोर्स वर्क करेगा। स्प्रिंग के फोर्स का वर्क डन थोड़ी लेंगे, वो तो पोटेंशियल एनर्जी में काउंट हो जाएगा ना। तो ये वाला फोर्स जो होगा वो एक्स टू से इसको स्ट्रेच कर रहा है तो इसका वर्क डन, ये एक्स वन से इसको इधर से स्ट्रेच कर रहा है तो इसका वर्क डन। तो वर्क डन ऑन एम टू प्लस वर्क डन ऑन एम वन, दो पार्ट में वर्क डन लेके ये एड हो जाएगा, और दोबारा से देख सकते हो इसको। देखो वर्क डन ऑन एम वन प्लस वर्क डन
on M2 equal to gain in elastic potential. तो ये इक्वेशन है, तो यहां से x1 plus x2 आ जाता है, तो x1 plus x2 equal to M1F ऊपर जाएगा और के नीचे आएगा, ये आंसर आ गया। ये हुआ स्प्रिंग का मैक्सिमम इलोंगेशन। कभी कभी कोई ऐसे भी पूछते हैं कि मैक्सिमम इलोंगेशन इन द स्प्रिंग, तो मैक्सिमम सेपरेशन क्या हो जाएगा, आप इसमें एल नॉट को ऐड कर दो, और ये भी हमें समझ में आया आपके, स्प्रिंग कंप्रेशन में कभी नहीं जाएगा, यहाँ स्प्रिंग कंप्रेस कभी नहीं हो रहा है, जब वो मिनिमम सेपरेशन में है तो स्प्रिंग ओरिजिनल लेंथ में है, उसके बाद स्प्रिंग इलोंगेटेड ही है ऑल द टाइम, तो दोनों ब्लॉक्स ऑसिलेट करेंगे ऐसे ऐसे, और स्प्रिंग अपने ओरिजिनल लेंथ में और मैक्सिमम इलोंगेशन के बीच में ही वेरी करेगा, उसमें कंप्रेशन नहीं आएगी कोई भी। ठीक है, करना है इसको रिवाइज करना बाद में। ठीक, ये क्वेश्चन करते हैं। इस क्वेश्चन से कोलिजन का टॉपिक जो पार्टिकल वाला है वो भी रिवाइज हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में क्या है कि एक स्मॉल एम का पार्टिकल है और कैपिटल एम का एक वेज है जो एक स्टेशनरी स्मूथ सरफेस पर पड़ा हुआ है। ऑल स्मूथ सरफेसेस, we are not having any friction anywhere, ठीक है, और क्या है, और restitution coefficient given है, ये angle theta ये भी given है, masses given है दोनों के, तो ये particle velocity v naught से जाके hit करता है, तो small m hits the wedge horizontally with velocity v naught. And bounces back. तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है फाइंड वेलोसिटी ऑफ वेज इफ ई इज गिवन, वेज की वेलोसिटी निकालनी है अगर ई गिवन है तो। कोलिजन का क्वेश्चन है, आपस में एक दूसरे पर इंपल्स लगाएंगे जब हिट करेंगे तो, लेकिन आपस की इंपल्स नहीं है सिर्फ इसमें, जब वेज के ऊपर पार्टिकल इंपल्स लगाएगा तो किस डायरेक्शन में लगाएगा, अगर हम इसका इंपल्स डायग्राम बनाना शुरू करें, क्योंकि एनालिसिस इंपल्स डायग्राम से होगी क्वेश्चन की, तो पार्टिकल जो इंपल्स लगाएगा वेज पर वो ऐसे नॉर्मल रिएक्शन से क्रिएट होगी। इंपल्स डायग्राम के लिए हमेशा हमें नॉर्मल रिएक्शन को ड्रॉ करना चाहिए पहले, उसके अकॉर्डिंगली इंपल्स बनती है, तो ये पार्टिकल इंपल्स लगाएगा ऐसे, ये इंपल्स का जो वर्टिकल कंपोनेंट है, पार्टिकल एग्जर्ट्स ए नॉर्मल इंपल्स ऑन वेज, ये जो नॉर्मल रिएक्शन है इंटेग्रल आर डी टी होगा, वेयर आर इज द नॉर्मल रिएक्शन बिटवीन पार्टिकल एंड वेज ड्यूरिंग इंपैक्ट। ठीक है, तो जो वर्टिकल कंपोनेंट है इस इंपल्स का, वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ आई आर पुशेस वेज इनटू द फ्लोर, वो वेज को फ्लोर के अंदर धक्का देती है, हेंस फ्लोर एग्जर्ट्स अनदर वर्टिकल इंपल्स ऑन द वेज। उसको हम आई एन ले लेते हैं, वो नॉर्मल एक्शन फ्लोर का एन ले लेते हैं। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इन दिस क्वेश्चन, that there are two normal impulses on the wedge. Floor का impulse भी लगता है wedge के ऊपर, particle के ऊपर खाली एक ही impulse लगेगा जो wedge लगाएगी, लेकिन wedge के ऊपर दो impulse लगेंगे,
तो पार्टिकल और वेज सिस्टम अगर हम देखेंगे तो IR तो उनका इंटरनल इम्पल्स हो जाएगा सिस्टम का, और नीचे से जो लगेगा IN ये एक्सटर्नल इम्पल्स होगा. IN इज वर्टिकल एक्सटर्नल इम्पल्स ऑन द सिस्टम. इसलिए सिस्टम का वर्टिकल मोमेंटम इसीलिए कंजर्व नहीं है. इम्प्लाइज सिस्टम का जो वर्टिकल मोमेंटम है इज नॉट कंजर्व्ड. सिस्टम का वर्टिकल मोमेंटम इसलिए कंजर्व नहीं है, बट सिस्टम का जो हॉरिजॉन्टल मोमेंटम है इट कैन बी कंजर्व्ड. इसको कंजर्व करेंगे क्योंकि एक्सटर्नल इंपल्स जो है वो वर्टिकल डायरेक्शन में है. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट आइडिया है इस क्वेश्चन में कि टू पार्टिकल कोलिजन है, टू बॉडी कोलिजन है, लेकिन टू बॉडी कोलिजन में एक एक्सटर्नल इंपल्स लग रहा है. तो टू बॉडी कोलिजन में जब एक्सटर्नल इंपल्स लगता है तो मोमेंटम कंजर्वेशन उस एक्सटर्नल इंपल्स के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हो सकती है. अगर एक्सटर्नल इंपल्स वर्टिकल लग रहा है तो मोमेंटम कंजर्वेशन को हम हॉरिजॉन्टल के अलोंग अप्लाई कर सकते हैं. तो हॉरिजॉन्टल के अलोंग सिस्टम का मोमेंटम कंजर्व करेंगे और पार्टिकल का मोमेंटम कंजर्व करेंगे हम कॉमन नॉर्मल ऑफ वेज एंड पार्टिकल के अलोंग. ये अगर लाइन कॉमन नॉर्मल है इसको हम बोलते हैं कॉमन नॉर्मल, और इस लाइन को हम बोलते हैं कॉमन टेंजेंट, तो दोनों को टच करती है. तो पार्टिकल पर जो इम्पल्स लग रहा है वो सिर्फ कॉमन नॉर्मल के अलोंग लग रहा है. इम्पल्स ऑन पार्टिकल इज अलोंग कॉमन नॉर्मल, नॉर्मल टू बोथ द सर्फेसिस. इम्प्लाइज फॉर पार्टिकल इंडिविजुअली ओनली पार्टिकल मोमेंटम अलोंग कॉमन टेंजेंट कैन बी कंजर्व्ड. जो टेंजेंशियल लाइन है वहां कोई इंपल्स नहीं है क्योंकि फ्रिक्शन नहीं है क्वेश्चन में, फ्रिक्शनल फोर्स नहीं है क्वेश्चन में. फ्रिक्शनल फोर्स होती है ना जो टेंजेंट के लोंग लगती है, और नॉर्मल रिएक्शन नॉर्मल के लोंग लगता है. तो कॉमन टेंजेंट के लोंग पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम कंजर्व होगा और हॉरिजॉन्टल के लोंग सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व होगा. ये सारी एनालिसिस हमें इस क्वेश्चन में करनी पड़ेगी, इंपल्स डायग्राम से होगी वो. अगर इंपल्स डायग्राम देखेंगे तो पार्टिकल पर खाली नॉर्मल रिएक्शन का इंपल्स है जो वेज से लग रहा है. पार्टिकल पर वेज के स्लोप के पैरेलल जो एक्सिस है कॉमन टेंजेंट एक्सिस, वहां कोई फोर्स नहीं है, कोई इंपल्स नहीं है. mg को हम नहीं कंसिडर कर रहे हैं कोलिजन में. ये सबको मालूम होना चाहिए कि mg जो फोर्स है वो मॉडरेट मैग्नीट्यूड फोर्स होता है. वो फोर्स इंपल्सिव नहीं होता. इंपल्सिव मींस इट डज नॉट शूट टू लार्ज वैल्यूज, सो इन एन इनफाइनेटली स्मॉल इंटरवल इट डज नॉट चेंज मोमेंटम. सो वी नेग्लेक्ट इंपल्सिस ड्यू टू ग्रेविटी ड्यूरिंग सडन कोलिजन्स. तो जो नॉर्मल रिएक्शन के इंपल्सिस हैं वो पार्टिकल पर लग रहा है कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग तो उसका CT कंपोनेंट कंजर्व कर देंगे. सिस्टम पर नॉर्मल इंपल्स लग रहा है वर्टिकल के लॉन्ग, सिस्टम का हॉरिजॉन्टल मोमेंटम कंजर्व करेंगे. तो वेलोसिटीज डायग्राम बनाएंगे तो ये कंजर्वेशन फिर हो जाएगा. तो अगर वेलोसिटीज का डायग्राम बनाते हैं तो इनिशियल वेलोसिटी देखेंगे तो इनिशियली वेज तो स्टेशनरी है और पार्टिकल का मोमेंटम है हॉरिजॉन्टल, और ये लाइन है कॉमन टेंजेंट जिससे पार्टिकल की वेलोसिटी थीटा एंगल बनाती है. फाइनल डायग्राम जब बनाएंगे फाइनल डायग्राम में पार्टिकल की वेलोसिटी का हमें पता नहीं है, तो पार्टिकल का जो कॉमन टेंजेंट के लॉन्ग कंपोनेंट है उसको ले लेते हैं v1, और जो कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग कंपोनेंट है उसको ले लेते हैं v2. पार्टिकल के वेलोसिटी कंपोनेंट ऐसे ले लेते हैं, और वेज को जो हॉरिजॉन्टल पुश मिलेगा वो IR के हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट से मिलेगा, वो राइट की तरफ होगा तो वेज इधर जाएगा. तो सबसे पहले ये कर सकते हो कि अलोंग कॉमन टेंजेंट पार्टिकल का एंगुलर लीनियर मोमेंटम कंजर्व किया जा सकता है. तो उससे क्या इक्वेशन बनेगा, अलोंग कॉमन टेंजेंट पार्टिकल का इनिशियल कंपोनेंट होगा m into v0 cos थीटा, और फाइनल होगा mv1. तो एक इक्वेशन ये बन जाएगा, कॉमन टेंजेंट के अलोंग ये इक्वेशन बनेगा. अब सिस्टम का एंगुलर मोमेंटम करेंगे, सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व करेंगे अलोंग एक्स एक्सिस.
सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंज्यूम करेंगे। सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंज्यूम करने के लिए हमें हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स देखने पड़ेंगे। तो जो वेलोसिटी कंपोनेंट स्लोप के पैरेलल है उसका हॉरिजॉन्टल से ही थीटा बनेगा, जो वेलोसिटी कंपोनेंट स्लोप के परपेंडिकुलर है उसका वर्टिकल से थीटा एंगल बनेगा। तो अगर हॉरिजॉन्टल के अलोंग लीनियर मोमेंटम कंजर्व करेंगे तो एम वी नॉट प्लस जीरो इनिशियल हो गया है, तो फाइनल क्या हो जाएगा? फाइनल हो जाएगा वेलोसिटी जो पार्टिकल की है उसका वी वन कॉस थीटा कंपोनेंट होगा हॉरिजॉन्टल के अलोंग एक, और एक वी टू साइन थीटा कंपोनेंट लेफ्ट की तरफ होगा, इसलिए उसको नेगेटिव लेना पड़ेगा अगर राइट को पॉजिटिव लिया है। तो ये इक्वेशन बनता है सिस्टम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व करके हॉरिजॉन्टल के अलोंग। देखो इसको डायग्राम से, हॉरिजॉन्टल में जो कंट्रीब्यूशन होगा वो वी वन कॉस थीटा होगा इसका, ठीक है ना? इसका हॉरिजॉन्टल में जो कंट्रीब्यूशन होगा वो वी टू साइन थीटा होगा, लेकिन वो लेफ्ट की तरफ होगा। तो अगर राइट वाले को पॉजिटिव लिया है तो लेफ्ट वाले को क्या लेना पड़ेगा? नेगेटिव, इसलिए ये माइनस साइन आया यहाँ पर, ठीक है? माइनस साइन देखो इसलिए आया, राइट की तरफ पॉजिटिव है तो इसलिए इसके ऊपर प्लस साइन है। अभी भी हमारे पास एक इक्वेशन कम है, बिकॉज वी हैव थ्री अननोन्स वी वन वी टू एंड वी, बिकॉज वी हैव नॉट येट यूज्ड कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। तो कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को भी तो यूज करना है ना, तो कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का इक्वेशन किसके अलोंग बनता है? वो इक्वेशन बनता है कॉमन नॉर्मल के अलोंग। ये कॉमन नॉर्मल के अलोंग बनता है, इसमें कॉमन नॉर्मल वेलोसिटी कंपोनेंट्स ही हमें डालने होते हैं, तो कॉमन नॉर्मल वेलोसिटी कंपोनेंट्स डालने पड़ेंगे इसमें। तो कॉमन नॉर्मल वेलोसिटी कंपोनेंट डालने के लिए एक अलग डायग्राम बनाएंगे। ये वेलोसिटी है ना, जैसे वेज की वी, पार्टिकल का जो कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग है वो ये है। इस डायग्राम में सिर्फ कॉमन नॉर्मल कंपोनेंट बनाना चाह रहा हूँ मैं, और ये वेज का जो ये लाइन है जो कॉमन टेंजेंट के पैरेलल है, तो इसके साथ ये एंगल है थीटा। तो कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग जो कंपोनेंट बनेगा वो वी साइन थीटा बनेगा। कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग जो उसका कंपोनेंट बनेगा वो वी साइन थीटा बनेगा वेज का। देखो कॉमन नॉर्मल मतलब कॉमन टेंजेंट के परपेंडिकुलर, कॉमन टेंजेंट मतलब स्लोप के पैरेलल, तो स्लोप के परपेंडिकुलर जो कंपोनेंट है वो सी एन कंपोनेंट होगा। तो यहाँ पर हम ये जो वी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी थी वेज की, उसके ऊपर दो एक्सिस बनाने पड़ेंगे, एक स्लोप के पैरेलल उसको सी टी कह रहे हैं, स्लोप के परपेंडिकुलर उसको सी एन कह रहे हैं। तो इस वेलोसिटी का सी टी से एंगल थीटा है, हॉरिजॉन्टल से सी टी हॉरिजॉन्टल में एंगल थीटा है, तो वी साइन थीटा होगा। तो जो सेपरेशन वेलोसिटी होगी वो वी साइन थीटा प्लस वी टू हो जाएगी, ये सेपरेशन वेलोसिटी हो जाएगी। और अप्रोच वेलोसिटी क्या होगी? अप्रोच वेलोसिटी के लिए पार्टिकल की वेलोसिटी का सी एन के लॉन्ग कंपोनेंट देखना पड़ेगा। पार्टिकल की वेलोसिटी ऐसे थी और सी एन एक्सिस था ऐसे। अब देखो पार्टिकल की वेलोसिटी का कौन सा कंपोनेंट था? वो कंपोनेंट था वी नॉट साइन थीटा। सो दीज आर द इक्वेशंस दैट वी नीड। ये हमारी अब तीन इक्वेशन बन गई, ये नंबर वन, ये नंबर टू और ये नंबर थ्री। ये तीन इक्वेशन को सॉल्व करके तीनों वेलोसिटीज आ जाएंगी। टू गेट द वेलोसिटी ऑफ वेज, वी वन वी टू को एलिमिनेट कर दो अगर वो नहीं चाहिए, तो वेज की वेलोसिटी निकल आएगी। तो देखो वही सब यूज हुआ, क्या बताया था? पांच कॉन्सेप्ट, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम वो यूज हुआ, सो दो इक्वेशन बनाए हमने। कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, उसका यहाँ कोई रोल नहीं था क्योंकि रोटेटिंग रिजिड बॉडी तो थी नहीं यहाँ पर। थर्ड इक्वेशन था वी सेपरेशन इक्वल टू ई टाइम्स वी अप्रोच, वो यूज हुआ। वही पांच इक्वेशन से सारा होता है। कैसे करते हैं लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन वो बताया था। ऐसा एक्सिस ढूंढते हैं जिसके लॉन्ग इम्पल्स कंपोनेंट जीरो होता है। ये समरी जो बोल रहा हूँ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ऐसा एक्सिस ढूंढो आप जिसके लॉन्ग इम्पल्स कंपोनेंट जीरो हो जाए। तो पार्टिकल के इम्पल्स डायग्राम में ऐसा एक्सिस है ये वाला, जिसके लॉन्ग कोई इम्पल्स कंपोनेंट नहीं है, इसलिए इसका कंपोनेंट मोमेंटम का कौन से एक्सिस के लॉन्ग कंजर्व किया? सी टी के लॉन्ग। वेज के डायग्राम में देखो, वेज के डायग्राम में हॉरिजॉन्टल इम्पल्स भी है और वर्टिकल इम्पल्स भी है, दोनों है। तो वेज का मोमेंटम कंजर्व नहीं किया हमने, वेज के डायग्राम में हमने नहीं किया कंजर्वेशन। किसमें किया? सिस्टम के डायग्राम से किया। सॉरी ये सिस्टम का नहीं है, ये सिस्टम का डायग्राम ये है, यह है सिस्टम का डायग्राम, ये सिस्टम का इंपल्स डायग्राम, यह है सिस्टम का इंपल्स डायग्राम।
सिस्टम के इंपल्स डायग्राम में हमने देखा तो हमें हॉरिजॉन्टल एक्सिस मिल गया जिसके लिए हम कोई इंपल्स नहीं, तो ऐसे हम इंपल्स डायग्राम ड्रॉ करके उनमें ढूंढते हैं कि कहां मोमेंटम कंजर्व करना है। सिस्टम के इंपल्स डायग्राम में ढूंढा तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस मिल गया, उसके लिए हम कंजर्व करना है। पार्टिकल के इंपल्स डायग्राम में देखा तो कॉमन नॉर्मल कॉमन टेंजेंट के लॉन्ग एक्सिस मिल गया जहां कोई इंपल्स कंपोनेंट नहीं है, इसलिए पार्टिकल का कॉमन टेंजेंट के लॉन्ग कंजर्व कर दिया हमने, ये पार्टिकल का कॉमन टेंजेंट के लॉन्ग कंजर्व कर दिया और सिस्टम का हॉरिजॉन्टल के लॉन्ग कंजर्व कर दिया। रेस्टिट्यूशन का इक्वेशन तो फिक्स है, हमेशा कहां लगता है, कॉमन नॉर्मल कंपोनेंट्स पर लगता है, तो स्कीम तो हो गई लेकिन अब उसको एग्जीक्यूट करने में भी गड़बड़ हो जाती है। उसके लिए डायग्राम ठीक बनने चाहिए, एंगल्स ठीक बनने चाहिए, जो जो एरोस डायग्राम में बनाओगे उन वेक्टर्स के टेल पर एक्सिस को डॉटेड लाइन से बनाओ तो क्लैरिटी रहेगी डायग्राम में। तो ये डॉटेड लाइन से ऐसे एर एक्सिस बनाएंगे, क्यों बनाए एक्सिस हमने, क्योंकि हमें V1 और V2 का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एक्सट्रैक्ट करना है यहां से। क्यों करना है, क्योंकि हमें सिस्टम के हॉरिजॉन्टल मोमेंटम कंजर्वेशन में वैल्यूज डालनी है। तो V1 का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमें चाहिए था V1 cos थीटा, V2 का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट चाहिए था V2 sin थीटा। अब जो वेक्टर अपोजिट डायरेक्शन में, तो दोनों को थोड़ी पॉजिटिव ले लोगे, तो राइट को पॉजिटिव लेके किया तो V1 cos थीटा आ गया प्लस V2 sin थीटा आ गया माइनस, ये आ गया यहां पर। तो बड़ा ऑब्वियस है सब कुछ अगर सिस्टमैटिकली चलोगे तो। हमें कॉमन नॉर्मल कंपोनेंट्स भी चाहिए रेस्टिट्यूशन के इक्वेशन में, तो एक और डायग्राम सेपरेटली बना लिया जहां पार्टिकल की वेलोसिटी का कॉमन टेंजेंट और कॉमन नॉर्मल बना के देखा तो पता चला कि कॉमन टेंजेंट से एंगल थीटा है तो कॉमन नॉर्मल के लॉन्ग इसका मतलब क्या है, उसका वी नॉट साइन थीटा, तो अप्रोच वेलोसिटी हो गई। सिमिलरली वेज का भी कॉमन नॉर्मल कंपोनेंट चाहिए, इसलिए वेज के वेलोसिटी वेक्टर के टेल पर भी कॉमन टेंजेंट एक्सिस और कॉमन नॉर्मल एक्सिस बनाएंगे। तो ये जो वी है तो ये वी कॉस थीटा कॉमन टेंजेंट कंपोनेंट हुआ वेज का, और वी साइन थीटा कॉमन नॉर्मल, ये हमें चाहिए। पार्टिकल का कॉमन नॉर्मल V2 हमने पहले से एज्यूम किया हुआ है, तो ये दोनों जब अपोजिट हैं तो सेपरेशन वेलोसिटी इनके वेक्टर डिफरेंस से आती है, रिलेटिव वेलोसिटी होती है सेपरेशन वेलोसिटी, तो अगर ये अपोजिट हैं तो दोनों के सम से सेपरेशन वेलोसिटी आएगी ऐसे, और ये अप्रोच वेलोसिटी। तो ये ऐसे तीन ही क्वेश्चंस बनेंगे, इनको सॉल्व कर सकते हैं हम, ठीक है। तो ये पार्टिकल कोलिजन का हो गया पूरा क्वेश्चन, ये सेंटर ऑफ मास के कॉन्सेप्ट से हो गया सारा एनर्जी कंजर्वेशन। ये एक और रोटेशन का अच्छा क्वेश्चन है, इसको ले सकते हैं हम। डायनेमिक्स की बात कर रहे थे ना, डायनेमिक्स कोलिजन तो हो गया, डायनेमिक्स की बात करते हैं। जैसे ये डायनेमिक्स है, ये फोर्स का क्वेश्चन है। ए यूनिफॉर्म रॉड ऑफ मास एम एंड लेंथ एल इज रिलीज्ड फ्रॉम रेस्ट, देखो पढ़ो उस क्वेश्चन को ध्यान से। ए यूनिफॉर्म रॉड ऑफ मास एम एल लेंथ एल इज रिलीज्ड फ्रॉम रेस्ट विद अ लोअर एंड टचिंग ए फ्रिक्शनलेस फ्लोर। जैसे हम पढ़ेंगे इसका डायग्राम बनाना शुरू कर देंगे, यहां से गिराया रॉड को। इनिशियली द रॉड मेक्स एन एंगल 30 degrees विद द वर्टिकल। इनिशियली रॉड का एंगल वर्टिकल से 30 degrees है। वैल्यू ऑफ नॉर्मल रिएक्शन फ्रॉम द फ्लोर जस्ट आफ्टर रिलीज निकालना है। तो ऐसा करते हैं, पहले इसका एंगल ले लेते हैं थीटा और बाद में रॉड का वर्टिकल से एंगल थीटा ले लेते हैं, बाद में डाल देंगे 30 degrees को, ऐसे ले लेते हैं। तो क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन की बात की हुई है, देखा करो कि नॉर्मल रिएक्शन की बात की हुई है, नॉर्मल रिएक्शन इज ए फोर्स। इफ इट इज ए फोर्स इट मींस न्यूटन्स लॉज विल बी अप्लाइड। एकदम पता चलेगा कि ये क्वेश्चन डायनेमिक्स का है, ये क्वेश्चन डायनेमिक्स का है, न्यूटन्स लॉज विल बी अप्लाइड नॉर्मल रिएक्शन के लिए। एक और बात है इसमें, सेंटर ऑफ मास वर्टिकली नीचे आ रहा है तो हो सकता है हमें कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी भी अप्लाई करना पड़े, तो देखेंगे बाद में करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम न्यूटन्स लॉज अप्लाई करने का क्या मतलब है, न्यूटन्स लॉज अप्लाई करने का मतलब है कि फ्री बॉडी डायग्राम बनाना पड़ेगा। तो इसका एमजी बनाएंगे, नॉर्मल रिएक्शन बनाएंगे, ये नॉर्मल रिएक्शन ही तो है जो हमें निकालना है, ठीक है। तो क्या हमारी क्वेश्चन होती है न्यूटन्स लॉज की, उसमें ACM होता है, अल्फा होता है, तो ACM इमेजिन करना पड़ेगा। एज देर इज नो एक्सटर्नल फोर्स इन वर्टिकल डायरेक्शन, इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, दोनों एक्सटर्नल फोर्सेस वर्टिकल डायरेक्शन में है। तो इसका मतलब क्या हुआ
कि ACM का horizontal component zero होगा, implies ACM vector will be vertical. उसका जो सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन है वो वर्टिकल होगा, और वो नीचे आ रहा है तो पता चल रहा है कि वर्टिकली डाउनवर्ड ही होगा. तो ऐसे ऐसे कंक्लूजन निकालने से क्वेश्चन आसान होता चला जाता है, क्लैरिटी आती जाती है क्वेश्चन में कि सेंटर ऑफ मास का वर्टिकल एक्सेलरेशन होगा. तो रॉड जब गिरेगी और जब स्लिप करेगी, 30 डिग्री के एंगल से रिलीज किया है तो रॉड का मोशन अगर हम इमेजिन करना चाहें तो यहाँ से रॉड को रिलीज किया गया था, तो जब गिरेगी तो फिर ऐसे हो जाएगी और फिर ऐसे हो जाएगी. क्या होगा इसमें कि रॉड का जो सेंटर ऑफ मास है, क्योंकि रॉड को रेस्ट से रिलीज किया गया है, तो रॉड का सेंटर ऑफ मास वर्टिकली नीचे गिरेगा. रॉड का सेंटर ऑफ मास ना तो राइट जाएगा ना लेफ्ट जाएगा, क्योंकि उसके पास इनिशियल वेलोसिटी नहीं थी, हमने रेस्ट से रिलीज किया है. अगर इनिशियल वेलोसिटी नहीं थी तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जीरो थी तो जीरो ही रहनी चाहिए, बिकॉज देर इज नो हॉरिजॉन्टल फोर्स विच कैन चेंज द हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी. अगर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इनिशियली दी होती तो वो कांस्टेंट रहती, जीरो दी थी तो जीरो रहेगी. तो जीरो रहेगी का मतलब सेंटर ऑफ मास वर्टिकली नीचे आएगा इसका हमेशा, ठीक है. तो इक्वेशन जो बनेगी वो तो बिल्कुल क्लियर हो गई कि एम जी माइनस एन इक्वल टू एम ए सी एम, इक्वेशन तो एकदम क्लियर हो गई. लेकिन नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू निकालने के लिए ए सी एम चाहिए ना अब हमें, तो ए सी एम कैसे निकलेगा अब? तो ऐसा करते हैं, इसका पहले हम वाई कोऑर्डिनेट ले लेते हैं कोई. तो इस सेंटर ऑफ मास का अगर हम वाई कोऑर्डिनेट ले लेंगे यहाँ से फ्लोर से, तो हम एक चीज देखेंगे कि वाई कोऑर्डिनेट जो है सेंटर ऑफ मास का वो एल बाय टू कॉस थीटा, ये रिलेशन रहेगा ऑलवेज थीटा में और वाई कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर ऑफ मास में, ये रिलेशन रहेगा. सेंटर ऑफ मास का वाई कोऑर्डिनेट बेसिकली कॉस थीटा के प्रोपोर्शनली डिक्रीज होगा. जैसे जैसे एंगल बढ़ेगा सेंटर ऑफ मास वर्टिकली नीचे आएगा, उसका वाई कोऑर्डिनेट कॉस थीटा के प्रोपोर्शनल डिक्रीज होगा, ठीक है. तो इसका अगर हम एक बार डेरिवेटिव लेते हैं तो सेंटर ऑफ मास की वर्टिकल वेलोसिटी आ जाती है, ऐसे आ जाती है, ठीक है. कैसे आया ये? डी बाय डी टी करके आया है. जब इसका डेरिवेटिव लेंगे, कॉस थीटा का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा होगा, और उसके बाद डी थीटा बाय डी टी आएगा. डी थीटा बाय डी टी को ओमेगा डाल देंगे क्योंकि थीटा इंक्रीजिंग है और वाई कोऑर्डिनेट डिक्रीजिंग है, इसलिए डी वाई बाई डी टी को माइनस वी सी एम डालना पड़ेगा. अगर आप प्लस माइनस को ध्यान से देखोगे तो डी थीटा बाई डी टी को प्लस ओमेगा डालना पड़ेगा क्योंकि थीटा इंक्रीजिंग है, लेकिन डी वाई बाई डी टी को माइनस वी सी एम डालना पड़ेगा क्योंकि वाई डिक्रीजिंग है. तो दोनों तरफ से माइनस कैंसिल हो जाएगा, दोनों तरफ माइनस आएगा. लेफ्ट साइड में डी वाई बाई डी टी को माइनस वी सी एम डालने से आएगा, राइट साइड में कॉस थीटा को माइनस साइन थीटा डालने से एक माइनस आएगा, वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है. अब इसका एक बार और डेरिवेटिव ले लेते हैं तो हमें एक्सेलरेशन की नॉलेज हो जाएगी. क्यों चाहिए हमें एक्सेलरेशन की नॉलेज? क्योंकि हमें नॉर्मल रिएक्शन निकालना है, नॉर्मल रिएक्शन के इक्वेशन में एसीएम है. तो एक बार और डेरिवेटिव अगर लेंगे तो प्रोडक्ट रूल से लेना पड़ेगा. तो प्रोडक्ट रूल से ओमेगा के साथ क्या होगा? कॉस थीटा इंटू डी थीटा बाई डी टी प्लस साइन थीटा इंटू डी ओमेगा बाई डी टी. ठीक है, तो ये बनेगा एल बाय टू डी थीटा बाई डी टी को ओमेगा डाल देंगे तो ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा प्लस डी ओमेगा बाई डी टी को अल्फा डाल देंगे प्लस अल्फा साइन थीटा, ये बनेगा. तो इसका मतलब जो बढ़ती जा रही है बात, एसीएम भी नहीं निकला अभी तक, ओमेगा स्क्वायर भी चाहिए थीटा के फॉर्म में, अल्फा भी चाहिए थीटा के फॉर्म में, दोनों की वैल्यू थीटा के फॉर्म में चाहिए. अगर ओमेगा स्क्वायर की आ गई तो अल्फा की तो आ ही जाएगी, उसका डेरिवेटिव ले लेंगे ना. तो ओमेगा स्क्वायर को वी नीड ओमेगा स्क्वायर इन टर्म्स ऑफ थीटा. तो ओमेगा स्क्वायर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? ओमेगा स्क्वायर निकालने के लिए हमें कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई करना पड़ेगा. कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी में ही तो ओमेगा स्क्वायर आ सकता है. न्यूटन्स लॉज में टॉर्क की इक्वेशन बना लूं तो ओमेगा स्क्वायर थोड़ी आएगा, तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी तो लगाना पड़ेगा ओमेगा स्क्वायर के लिए. तो ये वर्टिकल प्लेन में जब मोशन होता है तो बहुत बार हमें कंजर्वेशन एनर्जी लगाना पड़ जाता है. तो देखो कितने सारे आइडियाज यूज हो गए हैं. फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, उससे जज किया कि हॉरिजॉन्टल फोर्स नहीं है तो सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन वर्टिकल होगा. फिर एफ इक्वल टू एम ए लगाया वर्टिकल डायरेक्शन में. फिर हमें एक्सेलरेशन को थीटा से रिलेट करने के लिए पहले कोऑर्डिनेट को थीटा से रिलेट किया सेंटर ऑफ मास के. डेरिवेटिव लिया तो वेलोसिटी थीटा से रिलेट हो गई, फिर डेरिवेटिव लिया तो एक्सेलरेशन थीटा से रिलेट हो गया, लेकिन उसमें ओमेगा स्क्वायर और अल्फा आ गए. तो ओमेगा स्क्वायर को अल्फा में निकालने के लिए कंजर्वेशन एनर्जी लगाना पड़ रहा है. तो कंजर्वेशन एनर्जी अगर हम लगाएंगे तो क्या इक्वेशन बनेगा? तो इक्वेशन बनेगा लॉस इन ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी इक्वल टू
gain in kinetic energy. तो gravitational potential energy का loss क्या होगा? mg into अगर सपोज 30 डिग्री के एंगल से ये गिर रहा है तो ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी का लॉस होगा एम जी इंटू एल कॉस 30, अगर इनिशियल एंगल 30 डिग्रीज है, हम जनरल कर रहे हैं, हम एक्चुअली जो हमें क्वेश्चन करना था वहां वहां उस इस इंस्टेंट पर जो क्वेश्चन हमें करना था वहां पर क्या था, उसमें ओमेगा जीरो था 30 डिग्री पर, तो 30 डिग्री पर अगर नॉर्मल डायरेक्शन निकालना है तो ओमेगा को जीरो डाल भी सकते हैं, लेकिन हम जनरल क्वेश्चन अगर कर रहे हैं, सपोज हम जनरल क्वेश्चन कर रहे हैं अगर, तो कॉस अल्फा माइनस कॉस थीटा, ठीक है, वेयर अल्फा विल बी इक्वल टू 30 डिग्री इन दिस क्वेश्चन, ठीक है, 30 डिग्री से रिलीज कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर जो हाइट है सेंटर ऑफ मास की, देखो वो सेंटर ऑफ मास की हाइट है एल बाय टू कॉस थीटा, तो इनिशियल हाइट होगी एल बाय टू कॉस अल्फा, फाइनल हाइट होगी एल बाय टू कॉस थीटा, तो ये आ जाएगा काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, तो काइनेटिक एनर्जी में होगा हाफ एम वी सी एम स्क्वायर प्लस हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर, यह होगा, ठीक है, तो यहां पर अब हम डाल सकते हैं कि वी सी एम इक्वल टू जो हमने पहले निकाला था एल बाय टू ओमेगा साइन थीटा, तो वी सी एम को अगर एल बाय टू ओमेगा साइन थीटा डालेंगे और सॉल्व करेंगे अगर, तो यहां से ओमेगा स्क्वायर इन टर्म्स ऑफ थीटा आ जाएगा, ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ थीटा आ जाएगी, और उसको डिफरेंशिएट कर देंगे डी बाय डी टी टू गेट डिफरेंशिएट ओमेगा स्क्वायर टू गेट अल्फा, ओमेगा स्क्वायर को अगर डिफरेंशिएट किया तो अल्फा आ जाएगा इन टर्म्स ऑफ थीटा, इन टर्म्स ऑफ थीटा क्या आ जाएगा, वहां अल्फा आ जाएगा, इस तरह से जनरल क्वेश्चन होगा, फिर अल्फा और ओमेगा स्क्वायर आ जाएंगे तो उनको एसीएम में डाल देंगे, फिर एसीएम की वैल्यू को क्या करेंगे नॉर्मल रिएक्शन में डाल देंगे, नॉर्मल रिएक्शन के इक्वेशन में डाल देंगे तो एन की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, इन जनरल ऐसे कर सकते हैं। अब इस प्रॉब्लम में क्या होगा, इस प्रॉब्लम को अगर हमें आसानी से करना है, इन दिस प्रॉब्लम ओमेगा स्क्वायर इज जीरो इनिशियली, ओमेगा स्क्वायर की इनिशियल वैल्यू जीरो है क्योंकि ऐसा सिचुएशन है ना इनिशियली, थर्टी डिग्री के एंगल पर, तो उसमें हम ये भी कर सकते हैं कि जो इसका अल्फा होगा, टू फाइंड अल्फा वी कैन यूज टाउ सी एम इक्वल टू आई सी एम अल्फा, तो उससे अगर करेंगे तो एन इंटू एल बाय टू साइन 30, देखो ये 30 डिग्री का एंगल था ना, इक्वल टू एम एल स्क्वायर बाय 12 अल्फा, तो क्योंकि ये जनरल क्वेश्चन नहीं है, 30 डिग्री से रिलीज किया है, तो एक इक्वेशन ये यूज कर सकते हैं, और एक इक्वेशन पहले आई थी एम जी माइनस एल इक्वल टू एम इंटू ए सी एम, और एक इक्वेशन आई थी ए सी एम इक्वल टू एल बाय टू, उसमें ओमेगा स्क्वायर को मैं जीरो डाल देता हूँ, अब यहाँ पर ओमेगा स्क्वायर को जीरो डाल देता हूँ, जीरो कॉस थीटा प्लस अल्फा साइन थीटा, जीरो कॉस 30 प्लस अल्फा साइन 30, तो ये क्वेश्चन इन तीन इक्वेशंस से हो जाएगा, क्योंकि ओमेगा स्क्वायर जीरो है इसलिए उसी मोमेंट पर निकालना है, इसलिए हमें आसान हो गया है, तो यहां से वैल्यूज निकाल के अब ऊपर डालोगे तो सिंप्लीफाई हो जाएगा, अल्फा को डाल दो पहले ऊपर और एसीएम, एसीएम की वैल्यू अल्फा के फॉर्म में आ गई है उसको डाल देंगे, और अल्फा की वैल्यू नॉर्मल डायरेक्शन के फॉर्म में है, इनको कंबाइन कर सकते हैं तीनों, कंबाइन टू गेट नॉर्मल डायरेक्शन, इजीली आ जाएगा, देखो कोई खास मुश्किल कैलकुलेशन नहीं है, अभी करते हैं, तो अल्फा यहां पर साइन थीटा हाफ होगा तो एल बाय फोर, तो अल्फा क्या आएगा 4 एसीएम अपॉन एल आएगा, अल्फा आएगा 4 एसीएम अपॉन एल, तो यहां से एसीएम की वैल्यू आ जाएगी, तो ये एसीएम आ जाएगा 3 बाय 4 एन अपॉन एम, ये एसीएम आ जाएगा,
तो फिर यहाँ इक्वेशन में डालेंगे एम जी माइनस एन इक्वल टू एम इंटू थ्री एन बाय फोर एन, तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो एन की वैल्यू क्या बन जाएगी, फोर जी बाय फोर एम जी बाय फाइव शायद ये बनेगी, या सेवन बनेगा शायद, थ्री बाय फोर प्लस वन तो सेवन बाय फोर, फोर बाय सेवन एम जी ये बनेगी। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को तो हम ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर जनरल पूछा होता कि 30 डिग्री से रिलीज किया है तो 60 डिग्री पर जब आ जाएगा तो क्या नॉर्मल रिएक्शन होगा, तो फिर जो मैं पहले मेथड करा रहा था उससे होगा, 30 डिग्री से रिलीज करके 60 डिग्री पर क्या नॉर्मल रिएक्शन होगा ये निकालने के लिए अगर कोई बोलेगा तो हमें ये सब करना पड़ेगा। जैसे एक और क्वेश्चन कर सकते हैं, ये बोलिए ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से निकाल के डालनी पड़ेगी, ओमेगा स्क्वायर को डिफरेंशिएट करके अल्फा निकलेगा, फिर अल्फा की वैल्यू वहाँ से निकाल के डालनी पड़ेगी, तब ऐसे होगा। ये प्रॉब्लम आसान हो गया क्योंकि इस प्रॉब्लम में तो हमें इनिशियली निकालना है, जब वो रॉड रेस्ट पर थी जस्ट आफ्टर रिलीजिंग, तो जस्ट आफ्टर रिलीजिंग की वजह से क्या हुआ, ओमेगा स्क्वायर को जीरो डाल दिया, और अल्फा के लिए हमने क्या करा, ओमेगा स्क्वायर का एक्सप्रेशन ना निकाल के अल्फा की वैल्यू टॉर्क से निकाल ली, सेंटर मास के बाद टॉर्क लिया और उससे एक और इक्वेशन आ गई। तो अल्फा एन और एसीएम ये तीन अननोन में तीन इक्वेशन हमारी बन गई, उन तीनों को सॉल्व करके हमने कर लिया, ये हमारे सामने इसका सोल्यूशन है इस क्वेश्चन का। जो मैं जनरल सोल्यूशन बता रहा था वो किसी और क्वेश्चन में यूज हो सकता है, इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का सोल्यूशन इस टाइम हमारे स्क्रीन पर सारा है, इसको देख के रिवाइज कर लो एक बार। जस्ट आफ्टर रिलीजिंग ये इसका टॉर्क का इक्वेशन है, ये इसका डाउनवर्ड फोर्स इक्वल टू मास इनटू एसीएम का इक्वेशन है, और ये एसीएम का एक्सप्रेशन है ओमेगा स्क्वायर को जीरो डाल के। वो कहां से आया एसीएम का एक्सप्रेशन, वो वाईसीएम को दो बार डिफरेंशिएट करके आया, वाईसीएम की वैल्यू थी ना एल कॉस थीटा, इसको दो बार डेरिवेटिव लेके आया, डी बाई डी टी ट्वाइस उसको लेके आया। ठीक है, ये ब्रीफ में इस क्वेश्चन का सोल्यूशन है। अब अगर जैसे ये वाला क्वेश्चन करेंगे तो इसमें वो सारी जनरल चीजें यूज होंगी। देखो इसमें क्या है कि रॉड एक वर्टिकल वॉल से कांटेक्ट में है और फ्लोर पर भी है, तो स्लिप करती हुई आती है, ये तो एंगुलर मोमेंटम का, ये तो इजी है। हाँ, ये क्वेश्चन कर लेते हैं क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट किया है इस पर बेस्ड ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। कि रॉड को हमने वर्टिकल पोजीशन से गिराना शुरू किया है फ्रॉम रेस्ट, और वर्टिकल पोजीशन से गिरते गिरते रॉड थोड़ी देर बाद ये वर्टिकल से इसका एंगल थोड़ी देर बाद थीटा हो जाता है, ये क्वेश्चन करना है। तो रॉड का वॉल से जो नॉर्मल रिएक्शन है इसको थीटा के फॉर्म में निकालना है, डिराइव एन इन टर्म्स ऑफ थीटा, एंड हेंस शो दैट रॉड लीव्स द वर्टिकल वॉल एट सम वैल्यू ऑफ थीटा। ठीक है, तो रॉड का जो यहां से गिरना शुरू हुआ तो सेंटर ऑफ मास एल बाय टू के हाइट पर था, और अभी सेंटर ऑफ मास की जो हाइट है वो एल बाय टू कॉस थीटा है, ये है। तो इस टाइम जो रॉड का ओमेगा है वो निकालने के लिए एम जी इंटू एल बाय टू माइनस एल बाय टू कॉस थीटा, ये पिछले क्वेश्चन में कर रहे थे वो एक्चुअली इस क्वेश्चन में ज्यादा काम आएगा, इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर प्लस हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर, और वाई सी एम
इक्वल टू एल बाय टू कॉस थीटा, इसका अगर दो बार डी बाय डी टी ले लेंगे, एक बार डी बाय डी टी लेंगे, ये हमने अभी किया था ना, एक बार डी बाय डी टी लेंगे तो वी सी एम इक्वल टू एल बाय टू ओमेगा साइन थीटा, एक बार और डी बाय डी टी लेंगे अगर तो ये बनेगा ए सी एम इन वर्टिकल डायरेक्शन आ जाएगा। लेकिन हमें चाहिए हॉरिजॉन्टल सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन, दोनों एक्सेलरेशन होंगे ना इसमें सेंटर ऑफ मास के, इस क्वेश्चन में सेंटर ऑफ मास हॉरिजॉन्टली लेफ्ट की तरफ जाएगा और वर्टिकली डाउनवर्ड आएगा, सो इट इज बेटर टू कैलकुलेट वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन। चलो पहले ये करते हैं, एक्स सी एम होगा एल बाय टू साइन थीटा, उसको अगर डी बाय डी टी लेंगे तो वी सी एम का एक्स कंपोनेंट आ जाएगा, वो वाई कंपोनेंट था, एक्स कंपोनेंट आ जाएगा एल बाय टू ओमेगा कॉस थीटा। देखो ये देखो, पहले जो एक्स कंपोनेंट है सेंटर ऑफ मास का, ये सेंटर ऑफ मास है ना, वो है एल बाय टू कॉस थीटा, वाई कंपोनेंट एल बाय टू कॉस थीटा, एक्स कंपोनेंट एल बाय टू साइन थीटा। कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट का डेरिवेटिव लेंगे अगर तो एल बाय टू ओमेगा साइन थीटा वाई कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी, एल बाय टू ओमेगा कॉस थीटा एक्स कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी, ये दोनों का अगर स्क्वायर करेंगे तो वी सी एम की वैल्यू क्या आ जाएगी, वी सी एम स्क्वायर इक्वल टू एल स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बाय फोर आ जाएगा, स्क्वायर करके ऐड कर देंगे तो वी सी एम स्क्वायर को अगर एल स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बाय फोर फर्स्ट इक्वेशन में डाल देंगे फ्रॉम वन एंड टू, अगर ये इक्वेशन नंबर टू है, ये इक्वेशन नंबर टू है, वन है, तो यहाँ से ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आ जाती है, इसको जब डालोगे तो वहाँ से एल स्क्वायर बाय ट्वेल्व आएगा, एल स्क्वायर बाय फोर होगा तो एल स्क्वायर बाय थ्री हो जाएगा वो, तो वो आ जाएगा थ्री जी बाय एल इंटू वन माइनस कॉस थीटा, ये वैल्यू आ जाएगी। वो देख सकते हो कि वहाँ पर जब आई सी एम की वैल्यू डालेंगे ना, एम एल स्क्वायर बाय ट्वेल्व, इसको डालेंगे एम एल स्क्वायर बाय ट्वेल्व, तो यहाँ से एल स्क्वायर बाय ट्वेल्व आएगा और इसको डालेंगे एल स्क्वायर बाय फोर आएगा, तो एल स्क्वायर बाय फोर प्लस एल स्क्वायर बाय ट्वेल्व इज एक्चुअली एल स्क्वायर बाय थ्री, तो एल स्क्वायर बाय थ्री आएगा, एक और हाफ जो है वो कैंसिल हो ही चुका था, तो एल स्क्वायर बाय थ्री से थ्री ऊपर जाएगा न्यूमरेटर में, तो ये एक्सप्रेशन आएगा, और यहाँ से अगर डेरिवेटिव लेंगे तो टू ओमेगा डी ओमेगा बाय डी टी इक्वल टू थ्री जी बाय एल साइन थीटा इंटू डी थीटा बाय डी टी आ जाएगा, और डी थीटा बाय डी टी कैन बी सब्स्टिट्यूटेड एज ओमेगा, सो टू ओमेगा डी ओमेगा बाय डी टी इक्वल टू थ्री जी बाय एल साइन थीटा इंटू ओमेगा, तो ओमेगा को रिलीट कर दें तो एल्फा भी यहाँ से आ रहा है, थ्री जी बाय टू एल साइन थीटा, एल्फा की वैल्यू आ गई, ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आ गई, और ये सब कैसे आया, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की इक्वेशन को वी सी एम और ओमेगा से कंबाइन करके आया, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की एक इक्वेशन, सिमिलर पैटर्न है दोनों क्वेश्चन में, पहले कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की इक्वेशन बनाई, फिर उसके बाद वी सी एम और ओमेगा को रिलेट करने के लिए, वी सी एम और ओमेगा को रिलेट करने के लिए पहले कोऑर्डिनेट ऑफ सी एम को थीटा से रिलेट किया, सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट को थीटा से रिलेट किया, एक बार डेरिवेटिव लिया तो सेंटर ऑफ मास के वेलोसिटी कंपोनेंट थीटा के फॉर्म में आ गए। स्कीम देखो ओवरऑल क्या है, जनरल सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स को पहले थीटा के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं, फिर डेरिवेटिव लेते हैं तो सेंटर ऑफ मास के वेलोसिटी कंपोनेंट थीटा के फॉर्म में आ जाते हैं, उससे सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी जब आती है तो इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा आ जाती है, ये ओमेगा स्क्वायर के फॉर्म में आ जाती है, तो इसको जब यहां डालते हैं और सिंप्लीफाई करते हैं तो ओमेगा स्क्वायर फाइनली आता है थीटा के फॉर्म में, ओमेगा स्क्वायर का डेरिवेटिव लेने से अल्फा थीटा के फॉर्म में आ जाता है। तो अब हम एक काम कर सकते हैं कि अगर हमें नॉर्मल रिएक्शन n निकालना है वॉल से, जो कि m इंटू एक्स कॉम्पोनेंट ऑफ सी एम होगा, ये जो नॉर्मल रिएक्शन है ये अकेला हॉरिजॉन्टल फोर्स है, बाकी फोर्सेस तो वर्टिकल है ना, हमें तो नॉर्मल रिएक्शन हॉरिजॉन्टल निकालना है तो ये इक्वेशन होगी, तो इस इक्वेशन में अब हम कर सकते हैं सेंटर ऑफ मास के हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन को उसकी सेंटर ऑफ मास की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी के डेरिवेटिव से निकाल सकते हैं, तो यहाँ d बाई डी टी ऑफ उसकी डेरिवेटिव आया था l बाय टू ओमेगा कॉस थीटा, ये आया था उसका डेरिवेटिव, ये देखो वी सी एम का एक्स कंपोनेंट आया था l बाय टू ओमेगा कॉस थीटा, इसका डेरिवेटिव लेके अब सेंटर ऑफ मास के एक्सेलरेशन का एक्स कंपोनेंट आ जाएगा यहाँ से, तो ये एम एल बाय टू ओमेगा इंटू साइन थीटा का डेरिवेटिव, कॉस थीटा का डेरिवेटिव प्लस कॉस थीटा इंटू ओमेगा का डेरिवेटिव,
ठीक है, तो यहाँ वैल्यूज डाल देंगे। अब हमारे पास आ चुकी हैं वैल्यूज, ओमेगा स्क्वायर इंटू साइन थीटा, और ओमेगा स्क्वायर क्या आया था, ओमेगा स्क्वायर आया था 3gyL इंटू 1 माइनस कॉस थीटा। ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू डाल दी, अल्फा की वैल्यू हमारे पास आई थी 3g/2l इंटू साइन थीटा, ये अल्फा की वैल्यू आई थी 3g/2l इंटू साइन थीटा, ये ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू थी। ये दोनों वैल्यूज मैंने यहाँ डाल दी हैं, तो एन इन टर्म्स ऑफ थीटा आ जाता है। सो पुट एन इक्वल टू जीरो टू गेट थीटा इक्वल टू कॉस इनवर्स 2/3, ये आंसर आता है। इस एंगल पर रॉड वॉल को छोड़ देगी, रॉड विल गेट सेपरेटेड फ्रॉम द वॉल। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, मैथमेटिक्स भी लगता है, सारे आइडियाज लगते हैं, बहुत सारी अंडरस्टैंडिंग इसमें यूज होती है, थोड़ी कैलकुलेशन भी करनी पड़ती है। तो ब्रीफ में इसको रिवाइज करेंगे हम। ये दोनों क्वेश्चन सेपरेट थे, तो ये कैलकुलेशन जो मैं पिछले क्वेश्चन में कर रहा था वहां उसकी जरूरत नहीं थी, यहाँ वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वहां से उसको हटा भी सकते हैं, वो इस क्वेश्चन के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है सारी कैलकुलेशन। ठीक है, तो इसको एक बार रिवाइज करेंगे 5 मिनट में। ये क्वेश्चन है, वर्टिकल पोजीशन से रॉड गिरना शुरू करती है, जैसे जैसे रॉड गिरती है तो वो फ्लोर पर स्लिप करती है, तो ऊपर वाला जो एंड है उसका वो वर्टिकल वॉल पर नीचे आता है, नीचे वाला एंड फ्लोर पर आगे जाता है। तो ऐसे गिरते गिरते रॉड में एक क्लॉकवाइज ओमेगा क्रिएट होने लगता है। देखो ऐसे ऐसे गिरेगी ना, पहले ऐसे आएगी, फिर ऐसे आएगी, फिर ऐसे आएगी, तो रॉड में कैसा ओमेगा क्रिएट हो जाता है, क्लॉकवाइज। तो एक सर्टेन इंस्टेंट पर जब रॉड का वर्टिकल से एंगल इंक्रीज होकर थीटा हो चुका है जीरो से, उस सर्टेन सिचुएशन में हमें एन की वैल्यू निकालनी है थीटा के फॉर्म में, और अगर वो वैल्यू आ गई थीटा के फॉर्म में तो उसको जीरो करके देखेंगे कि रॉड वॉल से सेपरेट किस एंगल पर होती है, क्वेश्चन ये है। तो उसके लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। पहले तो इस जगह पर जब वो रॉड थीटा के एंगल पर आ गई है, वी हैव टू अज्यूम सम अननोन ओमेगा ऑफ द रॉड, वी हैव टू अज्यूम कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेंटर ऑफ मास, एंड दोज कोऑर्डिनेट्स कैन बी ऑब्टेन्ड बाय सिंपली बाय दीज राइट एंगल ट्रायंगल्स, के इस राइट एंगल, ये जो ये वाले राइट एंगल ट्रायंगल से, ये वाले राइट एंगल ट्रायंगल से वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा अल्फा टू कॉस थीटा। ये देखो देखो स्क्रीन पर देखो, अब इस राइट एंगल ट्रायंगल से एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा सेंटर ऑफ मास का, वो क्या आ जाएगा अल्फा टू साइन थीटा। देखो इस राइट एंगल ट्रायंगल से इनका डेरिवेटिव लिया तो सेंटर ऑफ मास के वेलोसिटी कंपोनेंट्स आ गए, उनको स्क्वायर करके सम किया तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी ओमेगा एल बाय टू आ गई। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के इक्वेशन में वीसीएम को डाल दिया, तब जाके हमारे पास ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आ गई। एक क्वेश्चन तो यही हो सकता है ना कि फाइंड द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द रॉड व्हेन इट मेक्स थीटा विद वर्टिकल, फाइंड एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ द रॉड व्हेन थीटा मेक्स अल्फा विद वर्टिकल। तो इसका डेरिवेटिव लिया ओमेगा स्क्वायर का, ओमेगा स्क्वायर का डेरिवेटिव लेने से इमीडिएटली अल्फा की वैल्यू आ गई। तो हमारे पास एक सर्टेन एंगल थीटा पर ओमेगा स्क्वायर भी आ गया, अल्फा भी आ गया, लेकिन हमें उस एंगल पर नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू चाहिए थी, इसलिए हमें न्यूटन सेकंड लॉ लगाना पड़ा, हॉरिजॉन्टल के लॉन्ग एफ इक्वल टू एम ए, ऐसे लगा। उसमें एक्सेलेरेशन का एक्स कंपोनेंट आया, वो कैसे निकलेगा, एक्सेलेरेशन का एक्स कंपोनेंट एक्सेलेरेशन की वेलोसिटी के एक्स कंपोनेंट को डेरिवेटिव लेके आएगा। तो वेलोसिटी का जो एक्स कंपोनेंट था उसका डी बाई डी टी कर दिया, ये वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट था, अभी पहले आया था कोऑर्डिनेट का डेरिवेटिव लेके, इसको दो बार प्रोडक्ट रूल से डिफरेंशिएट किया तो ओमेगा स्क्वायर की जरूरत पड़ी, तो ये भी ओमेगा है ना, तो ये दोनों मिला के क्या हो गया ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू हमने डाल दी, डी ओमेगा बाय डी टी आ गया तो अल्फा की जरूरत पड़ी तो अल्फा की वैल्यू भी डाल दी। तो अब जाके ये नॉर्मल रिएक्शन हमारा आया थीटा के फॉर्म में, तो इसको अब देख सकते हैं कि ये कब जीरो होगा, थोड़ा इसमें सिंप्लीफिकेशन कर लेना क्योंकि साइन थीटा देखो कॉमन फैक्टर बाहर आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो सिंप्लीफाई करोगे ये 3g/l, इसको पूरे को बाहर ले लेना 3g/l को, तो बड़ा आसान हो जाएगा, अंदर हो जाएगा 1 माइनस कॉस थीटा प्लस कॉस थीटा बाय 2, 1 माइनस कॉस थीटा प्लस कॉस थीटा बाय 2 हो रहा है, तो बड़ी इजीली दिखाई दे रहा है सिंप्लीफाई होता हुआ, तो उससे थीटा की वैल्यू कॉस इनवर्स 2/3 आ जाएगी। एक छोटी सी मिस्टेक हो गई थी इसमें, इसको ठीक कर लेते हैं, यहाँ पर ये माइनस आएगा, यहाँ इसको जरा करेक्ट कर लेना, यहाँ एक माइनस आ रहा है, ये माइनस मिस हो गया था, ये माइनस पे क्योंकि कॉस थीटा का जो डेरिवेटिव होगा वो माइनस साइन थीटा होगा ना, तो ये माइनस दो जगह आएगा, ये मिस हो रहा था पहले, तो एक्चुअली बनेगा कॉस थीटा माइनस वन प्लस कॉस थीटा बाय टू, कॉस थीटा माइनस वन प्लस कॉस थीटा बाय टू, तो 3/2 कॉस थीटा इक्वल टू 1 आ रहा है इससे आंसर। वॉल को छोड़ने के बाद क्या होगा, वॉल को छोड़ने के बाद क्या होगा,
रॉड वॉल को छोड़ देगी, ठीक है, आगे का भी थोड़ा सोचते हैं क्या होगा। वॉल को छोड़ने के बाद, जिस टाइम रॉड वॉल को छोड़ेगी, ठीक है, जस्ट आफ्टर लीविंग वॉल, इसके पास एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी, सेंटर ऑफ मास के पास एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी, सेंटर ऑफ मास की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी थी ना एल बाय टू ओमेगा कॉस थीटा, तो कॉस थीटा को मैं 2/3 डाल दूंगा अगर, तो एल बाय थ्री ओमेगा इसकी वेलोसिटी होगी, ठीक है। ये वेलोसिटी VCM का जो x कंपोनेंट है विल नाउ रिमेन कांस्टेंट, क्योंकि हॉरिजॉन्टल फोर्स लगनी बंद हो गई है, एज नो हॉरिजॉन्टल फोर्स एक्ट्स नाउ, रॉड के ऊपर कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स नहीं है अब, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी क्या होगी इसकी, अब कांस्टेंट हो जाएगी, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी, वर्टिकल वेलोसिटी अभी भी बढ़ती जाएगी क्योंकि सेंटर मास अभी भी नीचे आता जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन जो फ्लोर से मिल रहा है वो अभी भी होगा और वेरिएबल होगा। तो इंटरेस्टिंग चीज है कि ये जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है सेंटर ऑफ मास की, ये कांस्टेंट हो जाएगी। तो इससे हम बता सकते हैं कि जब रॉड बिल्कुल हॉरिजॉन्टल हो जाएगी तो सेंटर ऑफ मास कितनी दूर होगा, ये हम बता सकते हैं इजीली, देख सकते हैं। नहीं, इतना आसानी से तो नहीं निकलेगा क्योंकि वो टाइम इंटरवल निकालना पड़ेगा, टाइम तो लग ही जाएगा उसमें, ठीक है। सेंटर ऑफ मास की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी इसके बाद, ठीक है। तो इतना रखते हैं, फिजिक्स का सेशन का टाइम भी हो गया पूरा, तो हमने क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम किया है लेकिन क्वेश्चंस में काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज हो गए हैं। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट लेने का, रिवाइज करने का तो देखो फायदा नहीं होता है, तो मैंने कुछ थोड़े से एक सर्टेन डिग्री ऑफ डिफिकल्टी वाले क्वेश्चन लिए हैं, इससे थोड़ा सा तुम्हारा उसमें छोटे छोटे कॉन्सेप्ट अपने आप ही आ जाते हैं। तो जितने भी एग्जाम्पल हमने किए हैं इन सब एग्जाम्पल्स को एक बार प्रैक्टिस करके देखोगे। ये नया एग्जाम्पल था, यहाँ पर मैं हाईलाइट कर देता हूँ, एग्जाम्पल था नया, ऐसा कर सकते हैं कि इसको हम अभी, एक मिनट है हमारे पास, इसको जल्दी से मैं क्वेश्चंस का ना नंबरिंग डाल देता हूँ, उससे बाद में सब लोगों को आसानी होगी। ये क्वेश्चन नंबर 1 है, ये क्वेश्चन नंबर 2 है, अभी कंजर्वेशन थ्योरम्स का क्वेश्चन नंबर 2 था, ये क्वेश्चन नंबर 3 है सपोज, जो मैंने पार्टिकल स्टिक नहीं करते हैं, ये क्वेश्चन नंबर 4 ले लेते हैं, दिस इज क्वेश्चन नंबर 5 ऑफ दिस क्लास। कभी कोई डाउट पूछोगे तो क्वेश्चन नंबर कर दिया हमने, छोड़ दिया, किया ही नहीं। ये क्वेश्चन नंबर 6 हो गया, इसका मतलब इसका सोल्यूशन मेनली यहीं से था, उसके पहले तो मैंने वो सब कैलकुलेशन इसमें करी हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन में ज़्यादा यूज होती हैं। तो इसको क्वेश्चन नंबर 7 डाल देते हैं, एक्चुअली तुम्हारी कॉपी में ऑर्डर कुछ अलग आ गया होगा तो देख लेना उसको। और ये क्वेश्चन नंबर 8 हो गया, और ये एंड में एक और किया क्वेश्चन नंबर 9। बेसिकली ओवरऑल हमने 9 प्रॉब्लम्स डिस्कस किए हैं, ठीक है। ओके, थैंक यू।